Good morning everyone, welcome to Neat Voyage channel and welcome to Neat 650 crash course, right? So 650 plus crash course bachcho aapka chal raha hai already only on Neat Voyage channel and 9:30 AM aapki zoology ki classes hoti hai. So today we are going to start with a new chapter that is breathing and exchange of gases jiska first part aaj hum yahan pe padhne wale hai. Tomorrow would be the second part of breathing and exchange of gases और उसके साथ साथ digestion and absorption का भी second part हम कल करेंगे because वो class कल होने वाला था but नहीं हो पाया due to certain technical glitch but I'll be doing it don't worry tomorrow along with the second part of breathing and exchange of gases. So before I start let me welcome you once again warmly to Neat Voyage channel. Hello everyone, hello Varsha, Sweetie, Swarnim, Suchita. Good morning everyone, welcome to the class. I hope you all are safe, healthy and doing really well. So guys, I'm Swagata Mukherjee and I have more than 5 years of teaching experience and as you all know ki jitni bhi classes main Neat Voyage channel pe leti hu iske sare PDF main upload kar deti hu right after the class on this group that is your Telegram group of Neat Voyage channel jiska link aapko description box mein mil jayega. और मैं एक और ग्रुप है जिसपे मैं डाउट्स लेती हूँ. अगर आपको कोई भी जूलॉजी का डाउट है, हालांकि आजकल बच्चे उसमें केमिस्ट्री फिजिक्स के डाउट्स भेजते रहते हैं, अगेन इट्स अ रिक्वेस्ट फॉर यू टू यू ऑल, आपके पास केमिस्ट्री फिजिक्स के भी ग्रुप्स है आप उसको ज्वाइन कर सकते हो, है ना. जूलॉजी बाय स्वागत. आई होप यू अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ जूलॉजी बीइंग अन एमबीबीएस स्टूडेंट और यू नो यू आर गोइंग टू बिकम एन एमबीबीएस स्टूडेंट. राइट नाउ बिफोर आई स्टार्ट लेट मी गिव यू सम मोर इन्फॉर्मेशन कि मैं इस हफ्ते कौन कौन सी क्लासेस स्पेशल क्लास में लेने वाली हूँ, राइट, जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट क्लास है. राइट, ये आपके अनकेडमी लर्निंग ऐप में होती है. हेलो एवरीवन, हेलो स्वर्णिम, नाइस टू सी यू हियर, हेलो विवेशियस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू द क्लास. चलो बच्चों, आज 4th February है, थर्सडे को 4 बजे मैं ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज इम्यूनिटी इन वन गो पढ़ाने वाली हूँ, या फिर आप वन शॉट बेस पे बोल सकते हैं. राइट, सो इन वन शॉट आई विल बी टीचिंग द कंप्लीट इम्यूनिटी पार्ट, इम्यूनोलॉजी पार्ट ऑफ दिस चैप्टर फ्रॉम योर 12th सिलेबस. राइट, कल 5 February को 4 बजे टाइम आपका सेम रहेगा, कैंसर एंड एड्स, क्योंकि ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज में ये दोनों टॉपिक भी आता है, इनका भी मैं वन शॉट पढ़ाने वाली हूँ. यस, विथ एमसीक्यू, विथ एमसीक्यू भी होगा, एमसीक्यूज भी मैं लेके आऊंगी. कहाँ पे? अगेन स्पेशल क्लास में जो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है. देन परसो दैट इज नथिंग बट योर 6th February आई थिंक दैट इज योर सैटरडे, सॉरी गलती से यहाँ थर्सडे लिखा हुआ है बच्चों, इट इज योर सैटरडे. सैटरडे को जो दोनों चैप्टर्स हमने इस हफ्ते पढ़ा है नीट वोयाज चैनल के नीट 650 प्लस पे, दैट इज योर डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन एंड ब्रीदिंग एंड एक्सचेंज ऑफ गैसेस चैप्टर नंबर 16 and 17, इन दोनों का रिविजन हम करने वाले हैं स्पेशल क्लास में विथ मेनी मेनी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. Right? Okay. So without any further delay, let's start with our breathing and exchange of gases first part. And as you all know, कि हम तीन चीजें हमेशा cover करते हैं आपके NEET 650 plus में. NCERT points, NEET based concept from the chapters, कुछ extra points मैं लिख दूंगी, है ना, आपको लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये आपको PDF के form में मिल जाएगा. So you don't have to do any hard work. I'll be writing everything and I'll be providing the PDF as well right after the class. And yes, we'll be discussing some DPPs as well, daily practice paper. Right? So let's, hello Shailja, welcome to the class. Nice to see you here. Okay. Let's start with the breathing of gases, jiska NCERT hum padhenge, saath saath neat pointers bhi main aapko batati rahungi. Okay, so I hope you all are ready for this. So let's see here. As you have read earlier, oxygen is utilized by organism to indirectly break down simple molecule like glucose, amino acid, fatty acid, etc. मतलब आपके body में जितनी भी metabolical activities होती है, most of the metabolical activities are aerobic, right? Aerobic metabolism के लिए आपको O2 की जरूरत है, right? और इसी से ये metabolism हम करते क्यों है? Why are we showing glucose को क्यों break down करते हैं, right? Amino acid को क्यों break down करते हैं, fatty acid को क्यों break down कर रहे हैं? To derive energy from it, right? So aerobic metabolism से आपको क्या मिल रहा है, body को ATP मिल रहा है, and without that our body cannot function. So to derive ATP from every simple molecules that you are taking through diet, obviously, right? आप complex compounds को लेते हो, फिर वो simple molecules में टूटता है आपके डाइजेशन प्रोसेस में, हमने वो पढ़ा हुआ है. अगेन उस सिंपल मॉलिक्यूल्स का भी ब्रेकडाउन होता है वाया एरोबिक मेटाबॉलिज्म एंड यू गेट नथिंग बट एटीपी टू डेराइव एनर्जी टू परफॉर्म वेरियस एक्टिविटीज ऑफ योर बॉडी. हेलो खुशी, हेलो आकाश,
Welcome to the class, everyone. Right? Now, कार्बन डाइऑक्साइड विच इज हार्मफुल. तो जब आप ये O2 यूटिलाइज कर रहे हो ग्लूकोज को मेटाबोलाइज करने के लिए या अमाइनो एसिड को मेटाबोलाइज करने के लिए, योर बॉडी इज प्रोड्यूसिंग CO2 और योर सेल्स आर प्रोड्यूसिंग कार्बन डाइऑक्साइड इन रिटर्न. अब ये जब बना रहा है CO2, धीरे धीरे CO2 एक्यूमुलेट हो रहा है, और अगर ये कैटाबॉलिक प्रोसेस में जो CO2 एक्यूमुलेट हो रहा है आपके बॉडी में, अगर ये ज़्यादा मात्रा हो गया, सो दैट इज गोइंग टू बी हार्मफुल फॉर योर बॉडी. So what are you supposed to do? You are supposed to excrete out the CO2. कैसे excrete out करोगे आप? Exhalation करके. So CO2 is also an excretory product. Yes, it is not nitrogenous. Most excretory products are nitrogenous, but कुछ आपके non-nitrogenous भी होते हैं. Right? So CO2, which is harmful, is also released during the above catabolic reaction. Now, it is therefore evident that O2 has to be continuously provided to the cell. है ना, एंड CO2 प्रोड्यूस्ड बाय द सेल्स, मैंने अभी बोला आपकी बॉडी ही इंटर्न CO2 प्रोड्यूस कर रही है, आपके बॉडी के सेल्स प्रोड्यूस कर रहे हैं इंटर्न, हैव टू बी रिलीज्ड आउट. राइट, सो दिस प्रोसेस ऑफ एक्सचेंज ऑफ O2 फ्रॉम एटमोस्फेयर विद CO2 प्रोड्यूस्ड बाय द सेल इज कॉल्ड एज ब्रीदिंग. सो आपके ब्रीदिंग में क्या क्या प्रोसेस आ जाता है? सो व्हेन यू टॉक अबाउट ब्रीदिंग, द ब्रीदिंग इज इक्वल्स टू इनहेलेशन, है ना, इनहेलेशन, इसको हम इंस्पिरेशन भी बोलते हैं कभी कभी, एंड एक्सहेलेशन, है ना, एंड एक्सहेलेशन या एक्सपिरेशन, दोनों मिला के आपकी ब्रीदिंग होती है. एंड द ब्रीदिंग रेट, क्योंकि आपको ये ब्रीदिंग कंटिन्यूअसली करना पड़ेगा अगर यू वॉन्ट टू सर्वाइव, बिकॉज ये O2 CO2 एक्सचेंज कंटिन्यूअसली चलते रहना चाहिए. अगर ये रुका, योर बॉडी विल नॉट गेट ATP, एंड यस, दैट वुड बी अ रिस्क टू योर सर्वाइबिलिटी. So when you talk about breathing, the breathing rate in case of an adult, है ना, एक adult human being में, it is around 12 to 16 times per minute. आप एक minute में 12 से 16 बार breathe कर रहे हो. इस breathing में आपकी inhalation भी आती है और exhalation भी आती है, both together. But when you talk about an infant, एक छोटा सा बच्चा, usually infant हम बोलते हैं, पहले newborn होता है, ऑलमोस्ट 8 months या 1 साल तक हम उसे न्यू बॉर्न बोलते हैं, एंड देन आफ्टर दैट वी कॉल हिम एज एन इन्फेंट फॉर 3 to 4 years. राइट, सो एक इन्फेंट का ब्रीदिंग रेट यूजुअली ज़्यादा होता है एडल्ट से. इट इज़ ऑलमोस्ट अराउंड 24 to 30 टाइम्स पर मिनट. है ना, कैन यू बिलीव इट? येस, इट इज़ बिलीवेबल. इफ़ यू हैव एनी एवर सीन एन इन्फेंट, आपके घर पे अगर आप कोई छोटा भाई या छोटी बहन है, या फिर आपने पड़ोसी या कहीं पे भी छोटे बच्चे को देखा होगा, जस्ट नोटिस द ब्रीदिंग रेट, कितना फास्ट जल्दी से वो ब्रीद करते हैं. ऐसा क्यों? क्यों आर दे पैंटिंग? क्या वो हाफ रहे हैं? पैंटिंग का मतलब होता है हाफ ना. क्या वो हाफ रहे? नहीं, उनकी ये मेटाबॉलिकल, देखो हम ब्रीदिंग कर क्यों रहे थे? ताकि हम मेटाबॉलिज्म में हेल्प करें अपने बॉडी के, एरोबिक मेटाबॉलिज्म में. तो उनकी मेटाबॉलिज्म रेट कई गुना ज़्यादा हाई है एक एडल्ट से. तभी आप देखोगे कि एक छोटे बच्चे की बॉडी टेम्परेचर भी हाई होती है एक एडल्ट से. नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर क्या है? 37 degrees centigrade. बट एक छोटे बच्चे का थोड़ा सा शरीर हमेशा गर्म रहता है, उनकी थोड़ी सी बॉडी जो होम्योस्टासिस है थोड़ा सा ज़्यादा है, थर्मोस्टैट थोड़ा सा ज़्यादा है. द रीज़न इज, जितना ज़्यादा मेटाबॉलिकल रेट उतनी ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ती है बॉडी का. करेक्ट, और ये मेटाबॉलिज्म यूजुअली मेंटेन किया जाता है विद द हेल्प ऑफ टू हॉर्मोन्स, एज यू ऑल नो, T3 and T4, ट्राई आयोडोथायरोनिन एंड टेट्रा आयोडोथायरोनिन. ये जो आपकी हॉर्मोन्स है कौन प्रोड्यूस करता है? योर थायरॉयड ग्लैंड के फॉलिकुलर सेल्स. राइट, यही आपकी मेटाबॉलिकल रेट को, बेसल मेटाबॉलिकल रेट को रेगुलेट करता है. बच्चों में ये ज़्यादा होता है. करेक्ट, इसी ब्रीदिंग को हम रेस्पिरेशन भी बोल सकते हैं. नाउ रेस्पिरेशन को समझने के लिए यू हैव टू सी द पाथवे ऑफ योर O2 एंड CO2. किस तरह का पाथवे ये यूजुअली फॉलो करता है? व्हेन यू टॉक अबाउट द O2 वुड बी डिराइव फ्रॉम द एटमोसफेयर. राइट, ये एटमोसफेयर से, आपके एटमोसफेयर से द O2 इज इनहेल्ड इनटू द एल्वियोलाई. राइट, एल्वियोलाई से ये जाता है आपके ब्लड में, द ब्लड वेसल, बिकॉज आपके बॉडी में ब्लड ही है जो कैरी करके लेके जाएगा O2 को टू योर टिश्यू. सिंस वी आर टॉकिंग अबाउट ह्यूमन फिजियोलॉजी, हम ह्यूमन फिजियोलॉजी के बारे में पढ़ रहे हैं, और हम लोग यूजुअली किस तरह की रेस्पिरेशन शो करते हैं? थोड़ा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है.
हम डायरेक्टली एटमोसफेयर से बॉडी में नहीं डाल सकते O2 CO2 को, जैसे हम कॉकरोच में देख रहे थे. अभी रिसेंटली हमने कॉकरोच पढ़ा था, राइट? सो हमने कॉकरोच में क्या देखा था, दैट देयर O2 एंड CO2 इज डायरेक्टली डिफ्यूज फ्रॉम द एटमोसफेयर इनटू देयर हीमोलिम्फ या ट्रैकियल ट्यूब्स. हमारे में ये प्रोसेस नहीं है, तो वी हैव टू टेक हेल्प ऑफ द ब्लड. और ब्लड में किसकी हेल्प लेंगे हम? हीमोग्लोबिन की हेल्प लेंगे, द रेस्पिरेटरी पिगमेंट. That is going to carry the O2, right? And then from blood, it is then diffused into the tissues and the cells. यही तो हम चाहते थे. So ये हो गया आपकी O2 का movement. अब CO2 की movement कैसी होगी? आपके हर एक cells and every tissue or cells, if you talk about, they are going to give rise to what? CO2. ये CO2 देगा in exchange. अभी हमने paragraph में पढ़ा था. The CO2 will go to blood. Blood से वो जाएगा alveoli में. Alveoli से then it will be diffused out into the atmosphere. So ये pathway है, anti-parallel pathway है आपके O2 and CO2 के movement का. Got it? And yes, blood में CO2 भी आपके hemoglobin के साथ ही bind होता है. वो भी हम पढ़ने वाले हैं, transport of O2 and CO2. That also we are going to study in this chapter. आगे बढ़ते हैं, लेट्स टॉक अबाउट कि हमारे पूरे रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में क्या लिखा है. ये तो नॉर्मल मैकेनिज्म जैसे कि मैंने आपको बताया, करेक्ट? नाउ वी नीड टू सी कि रेस्पिरेटरी ऑर्गन क्या है इन केस ऑफ नथिंग बट योर व्हाट, ह्यूमन बीइंग, है ना? हर एक एनिमल की कुछ ना कुछ रेस्पिरेटरी ऑर्गन आपको दिखेगा. जैसे कि अगर आप पॉरीफर को देखो, पॉरीफर्स के पास कैसा रेस्पिरेटरी ऑर्गन है? एनिमल किंगडम को हम फॉलो कर रहे हैं, directly diffused out, है ना? directly diffused from the environment, है ना? जैसे वो obviously aquatic है, तो water से directly उनके body surface के through, right? via body wall, उनके body wall के through directly diffuse होता है, right? फिर अगर आप बात करो निडारिया की, है ना? निडारिया की, इनके पास भी वही है. टीनोफोरा की अगर आप बात करो, टीनोफोर्स, वो भी यही शो करते हैं, करेक्ट? ये सुचिता, लंग्स इन ह्यूमन, बट लंग्स के अलावा और भी कई सारे ऑर्गन हैं, क्योंकि हम रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में बात कर रहे हैं. एक सिस्टम में, एक ऑर्गन सिस्टम में एक सिंगल ऑर्गन नहीं होता है, राइट? एक सिस्टम में कई सारे ऑर्गन होते हैं, तभी तो हम उसको ऑर्गन सिस्टम बोलते हैं, राइट? सो फॉर एग्जाम्पल, लंग्स है, ट्रकिया है, नेजल चेम्बर्स है, ब्रोंकाई है, right? So there are many organs helping in your respiration. Not only this, even diaphragm and some other muscles, intercostal muscles, they are also helping in your respiration. So it's a group of many organs together helping in respiration. Correct? Okay. Right. So yes, tenophore, direct diffuse from the environment via body wall. Right? Platyhelminthes, maybe wahi hota hai. Platy may be same hoga. Directly diffused, you know, through the from the environment via body wall, cutaneous. Then comes your Asclepias. Asclepias may be aap wahi dekhoge. Some Asclepias may show the presence of gills, but not all. Then talking about Annelida. Annelida ke paas kya kya present hai? Unke paas cutaneous respiration hota hai. Jaise aap earthworm mein dekhoge, cutaneous respiration. Plus kuch annelid mein gills bhi hoti hai. Jaise Neris, humne animal kingdom mein padha tha ye. आर्थ्रोपॉड्स के बारे में बात करते हैं. चलो नेक्स्ट आता है आपका आर्थ्रोपॉड्स. आर्थ्रोपॉड्स में आप क्या देखोगे? आर्थ्रोपॉड्स हैज गिल्स, जैसे प्रॉन्स एंड क्रैब्स के पास गिल्स प्रेजेंट है, राइट? दे आल्सो हैव नथिंग बट योर बुक गिल्स, है ना? बुक गिल्स आपको किस में दिखेगा? किंग क्रैब या हॉर्स शू क्रैब में, लिम्यूलस, राइट? आपको फिर दिखेगा बुक लंग्स, जो कि आपको एरेक्निड्स में दिखता है, सच एज स्कॉर्पियन, सच एज स्पाइडर्स, and obviously tracheal tubes. ये lungs नहीं है, ये tracheal tubes है, जैसे cockroach में, grasshopper में, butterfly में, etc. correct? okay, चलो arthropods हुआ. next comes nothing but what? your mollusk, है ना? mollusk के पास क्या present है? they have gills, है ना? उनके पास gills है. tinidia बोलते हैं उनके gills का नाम क्या है? tinidia. we have learnt about this, है ना? then comes nothing but your echinodermata. इकाइनोडर्मेटा के पास है ही नहीं कुछ, उनके पास है वाटर वास्क्यूलर सिस्टम, है ना? वाटर वास्क्यूलर सिस्टम. यही वाटर वास्क्यूलर सिस्टम हेल्प करती है उनके रेस्पिरेशन में. देन कम्स योर हेमिकॉर्डेटा.
हेमीकॉर्डेटा के पास क्या प्रेजेंट है? फेरिंजियल गिल्स, है ना, फेरिंजियल गिल्स, फेरिंजियल गिल्सलेट्स, जो आपको कॉर्डेट्स में भी दिखेंगी। कॉर्डेट्स के पास कई सारे हैं, डिफरेंट टाइप्स ऑफ कॉर्डेट्स है, राइट। आपके आपको उसमें फेरिंजियल गिल्स दिखेंगी, जैसे हेमीकॉर्डेटा में है फेरिंजियल गिल्स दिखेंगी, एंड ऑब्वियसली आपको क्यूटेनियस भी दिखेंगी, जैसे कि आपको फ्रॉग में क्यूटेनियस दिखता है ना। आपको यू विल ऑल्सो सी नथिंग बट योर लंग्स, ऑब्वियसली लंग्स भी आपको दिखेगा। सो सिंस वी आर टॉकिंग अबाउट ह्यूमन फिजियोलॉजी, तो उनकी रेस्पिरेटरी ऑर्गन का पार्ट क्या है? लंग्स है, ट्राकिया है, ब्रोंकाई है, ब्रोंकियोल्स है, डायाफ्राम है, एट्सेट्रा, राइट। सो मैकेनिज्म ऑफ ब्रीदिंग वैरी अमॉन्ग डिफरेंट ग्रुप्स ऑफ एनिमल्स डिपेंडिंग मेनली ऑन देयर हैबिटेट्स एंड लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, राइट। अभी मैंने जो आपको यहाँ पे लिख के दिया है ना अबाउट ऑल द एनिमल किंगडम, जिस जितने भी फाइला है, राइट, एनिमल किंगडम के जितने भी फाइला है सबका मैंने लिख दिया। सो बेस्ड ऑन देयर हैबिटेट, कहाँ वो रहते हैं, एक्वेटिक है या टेरेस्ट्रियल है, एंड लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, क्या वो सेल्युलर लेवल है, टिश्यू लेवल है, ऑर्गन लेवल है या ऑर्गन सिस्टम लेवल है। लोअर इनवर्टिब्रेट्स, देखो जो हमने अभी लिख के दिया है इस पूरे इस पर्टिकुलर पेज में, वही चीज़ यहाँ लिखा हुआ है। लोअर इनवर्टिब्रेट्स में कौन कौन आता है? पॉलीफर आते हैं, जैसे स्पॉन्जेस, सिलेंट्रेट्स आते हैं, फ्लैटवर्म्स आते हैं, एट्सेट्रा। दे एक्सचेंज O2 विद CO2 बाई सिंपल डिफ्यूजन ओवर देयर एंटायर बॉडी सर्फेस, आई टोल्ड यू, है ना। फ्लैटवर्म्स भी वही करते हैं। अर्थवर्म यूज देयर मॉइस्ट क्यूटिकल, क्यूटेनियस, यहाँ लिखा तो था मैंने अबाउट एनिलिडा, क्यूटेनियस, राइट। एंड इंसेक्ट्स हैव अ नेटवर्क ऑफ ट्यूब्स कॉल्ड एज ट्रकियल ट्यूब्स, वो भी मैंने बताया, इंसेक्ट, पूरे आर्थ्रोपॉड्स नहीं बोला है, राइट, टू ट्रांसपोर्ट एटमोस्फेरिक एयर विद इन द बॉडी। स्पेशल वास्कुलराइज स्ट्रक्चर कॉल्ड एज गिल्स आर यूज बाई मोस्ट ऑफ द एक्वेटिक आर्थ्रोपॉड्स मोलस्क, वेयर एज वास्कुलराइज बैग्स कॉल्ड एज लंग्स पल्मोनरी रेस्पिरेशन आर यूज बाई टेरेस्ट्रियल फॉर्म फॉर एक्सचेंज ऑफ गैसेस, दैट ऑल्सो आई हैव रिटन हियर अंडर कॉर्डेटा, राइट। अमॉन्ग वर्टिब्रेट्स फिशेस यूजेस गिल्स, वेयर एज एम्फीबिया, रेप्टाइल, बर्ड, मैमल्स रेस्पायर थ्रू लंग्स। लेकिन एक चीज जो यहाँ इन्होंने मेंशन नहीं किया, दैट इज अबाउट एम्फीबिया। एम्फीबिया के पास लंग्स के अलावा और भी कई सारी चीजें होती है रेस्पिरेशन करने के लिए। इन केस ऑफ एम्फीबिया, यहाँ मैं लिख देती हूँ छोटा सा, आपको गिल्स भी दिखेंगी एक्वेटिक एम्फीबिया में, जैसे सैलामेंडर हुआ, टैडपोल हुआ, आपको क्यूटेनियस दिखेगी स्किन के थ्रू, है ना, जैसे फ्रॉग स्किन के थ्रू करता है रेस्पिरेशन। आपको बकोफेरिंजियल कैविटी दिखेगी, आपने देखा होगा दे इन्फ्लेट एंड डीफ्लेट देयर बकोफेरिंजियल कैविटी, फ्रॉग्स एंड टोड्स, राइट। सो बकोफेरिंजियल कैविटी से करते हैं, एंड ऑब्वियसली लंग्स, तो सारे के सारे उनके पास यूजुअली है एम्फीबिया के पास, राइट। एम्फीबिया लाइक फ्रॉग्स कैन रेस्पायर थ्रू देयर मॉइस्ट स्किन क्यूटेनियस रेस्पिरेशन ऑल्सो, I just mentioned the same. Moving on, let's see the respiratory organ in case of human. हम human के बारे में बात करेंगे. So human respiratory system का पूरा एक pathway मैं आपको यहाँ पे लिख के देती हूँ, right? So let's see the pathway of respiration. Okay, pathway of respiration. So let me write it here. And obviously हम इसके DPPs भी डिस्कस करेंगे, या जो भी हम यहाँ पढ़ने वाले हैं exactly उसकी DPPs भी होंगी उसी टॉपिक पे। And guys, on Saturday, this coming Saturday, we will be having both digestion and absorption, digestion chapter, respiration chapter का full revision होने वाला है आपके free special class में 4 बजे। मेरा class usually 4 बजे होता है, वहाँ पे होने वाला है, ठीक है। Hello Panchami, welcome to the class. Let's move on. So when we talk about the pathway of respiration, let's see here. सबसे पहले आपका जो एयर है, इट मूव्स वाया एक्सटर्नल नेरिस, नेरिस का मतलब नॉस्ट्रल है, एक्सटर्नल नेरिस। फ्रॉम एक्सटर्नल नेरिस इट मूव्स इनटू द नेजल चेंबर, कहाँ जाता है ये नेजल चेंबर। नेजल चेंबर से अब एयर को कहाँ एंटर करना है, आपके फैरिंग्स में, वाया किसके वाया करेगा वो, इंटरनल नॉस्ट्रल। आपके पास एक इंटरनल नॉस्ट्रल भी है, अ पेयर ऑफ इंटरनल नॉस्ट्रल्स, राइट। सो आई एम गोइंग टू राइट इट हियर इंटरनल नेरिस। इंटरनल नेरिस से फिर वो कहाँ गया, आपके फैरिंग्स में एंटर किया, बट फैरिंग्स हैज 3 पार्ट्स, हमने पढ़ा था डाइजेशन वाले चैप्टर में ही मैंने बता दिया था,
राइट. सो दीज आर नथिंग बट योर नेसोफेरिंग्स, जहाँ पे आपकी इंटरनल नेरिस ओपन हुई है, दैट इज नेसोफेरिंग्स. मैंने डायग्राम भी आपको शो किया था. देन कम्स द ओरोफेरिंग्स. ओरोफेरिंग्स इज जस्ट बिहाइंड द टंग, बेस ऑफ द टंग आपको ये दिखेगा. एंड जस्ट एट द ओपनिंग ऑफ द ग्लॉटिस यू विल सी व्हाट, लैरिंजोफेरिंग्स. लैरिंजोफेरिंग्स, ओके, हियर कम्स नथिंग बट योर लैरिंजोफेरिंग्स. ओके, राइट. देन कम्स लैरिंजोफेरिंग्स से कहां पे जाएगा, द एयर विल एंटर इन नथिंग बट वाया ग्लॉटिस. वाया ग्लॉटिस इट विल एंटर इन टू द फेरिंग्स, सॉरी लैरिंग्स. सो सॉरी, जस्ट सेकंड, लैरिंग्स, करेक्ट. ओके, फ्रॉम द लैरिंग्स इट इज सपोज टू गो टू वेयर, इन टू द ट्रकिया, राइट, ट्रकिया. From the trachea, it will enter into where? The bronchi. There are three bronchi, primary, secondary, and tertiary. From the bronchi, it is supposed to enter into the bronchioles. Bronchioles. Bronchioles say it will go to the terminal bronchioles. Okay? Terminal bronchioles. And finally, from the terminal bronchioles, it is now going to enter into nothing but the respiratory bronchioles. It will go to the respiratory bronchioles. Okay, respiratory bronchioles. Respiratory bronchioles, it will go where? Into the alveolar duct. Alveolar duct, and alveolar duct ke via it will go to the alveoli. अब दो अलग अलग कलर से मैंने ये पूरे फ्लो चार्ट को लिखा हुआ है, बिकॉज ये जो आपको तीन पार्ट दिख रही है, जो मैंने ब्लू से लिखा है, दे आर द रेस्पिरेटरी जोन, या इसको हम एक्सचेंज जोन भी बोलते हैं. वी कैन ऑल्सो कॉल इट एज द एक्सचेंज जोन, क्योंकि यहाँ पे गैसेस का डिफ्यूजन होता है. ये प्रोवाइड करता है एक ऐसा सर्फेस जिससे गैसेस की डिफ्यूजन हो सकती है. गैसेस के डिफ्यूजन होने के लिए, सिंपल डिफ्यूजन होने के लिए, यू नीड अ वेरी थिन सर्फेस, है ना. यही थिन सर्फेस प्रोवाइड करता है ये तीन एरिया, दैट इज क्वामस एपिथेलियम. बाकी जो भी मैंने यहाँ पे येलो कलर से लिखा हुआ है, दिस एंटायर पार्ट हियर, दैट इज अ पार्ट ऑफ व्हाट, कंडक्शन जोन. इट्स अ पार्ट ऑफ कंडक्शन जोन. कंडक्शन जोन का मतलब क्या है, दे आर कैरिंग द एयर. क्या सिर्फ वो एयर को ट्रांसपोर्ट ही कर रहे हैं या कुछ और भी करते हैं? बिल्कुल करते हैं. कंडक्शन जोन का काम है टू मॉइस्टन द एयर. इट विल मॉइस्टन द एयर, इट विल ह्यूमिडिफाई द एयर. ठीक है, इट विल ह्यूमिडिफाई द एयर. कैसे? आपकी बॉडी टेम्परेचर के साथ मैच करवाना है एयर के टेम्परेचर को. द एयर दैट यू आर ब्रीदिंग इन, राइट. यस अमित, व्हाट हैपेंड, आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलता है. द ओनली रीजन कि आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलता, या तो आपने सब्सक्राइब नहीं किया होगा नीड वॉयज चैनल को, या तो आपने हमारा नीड वॉयज का टेलीग्राम ग्रुप नहीं ज्वाइन किया होगा, राइट. ये ग्रुप तो बहुत पहले से है और वहां पे सारी नोटिफिकेशन मिलती है एक घंटा या हाफ एन आवर बिफोर द क्लास, सो दैट यू कैन गेट प्रिपेयर्ड, राइट. तो यू हैव टू डू सम एफर्ट टू गेट द नोटिफिकेशंस, राइट. इफ यू आर नॉट गेटिंग नोटिफिकेशन इवन दो यू हैव सब्सक्राइब टू द चैनल, ज्वाइन द टेलीग्राम ग्रुप, यू विल गेट इट डेफिनेटली. ओके, चलो आगे बढ़ते हैं. नाउ ह्यूमिडिफाई द एयर, मैं क्या बता रही थी, बाहर का जो एयर आपने ब्रीद इन किया है, दैट एयर टेम्परेचर इज नॉट मैचिंग विथ योर बॉडी टेम्परेचर, दैट इज एट अराउंड 37 डिग्री सेंटीग्रेड, राइट. तो इसको मैच कराने के लिए व्हाट आर यू गोइंग टू डू, आप एयर को वार्म अप करोगे. इसको हम एयर कंडीशनिंग बोलते हैं. सो योर नेजल चेम्बर, योर ट्रकिया हेल्प्स इन दैट. आपके नेजल चेम्बर में इफ यू ट्राई टू पुट अ फिंगर इन योर नोज, डोंट डू दैट, आई नो इट साउंड्स ग्रॉस, बट यस साइंस है. इफ यू पुट अ फिंगर इन योर नोज एंड लेटर वॉश इट, यू विल फाइंड दैट योर नेजल चेम्बर इज नॉट स्मूथ एंड स्ट्रेट. इट हैज मेनी कॉन्के, इट हैज मेनी क्रेविसेस प्रेजेंट इन इट. दीज क्रेविसेस आर नथिंग बट कॉल्ड एज कॉन्के. उसी छोटे छोटे क्रेविसेस में द एयर इज गोइंग टू गेट स्टक. And it is going to get stuck so that it can bring it back. Air को थोड़ी देर के लिए वो रोक के रखते हैं ताकि temperature को वो control करे, warm up करे और फिर आगे भेजेंगे. ठीक है, okay, right. So let's see here. Yes, this is moistened and yes, obviously you're humidified. Moving on to the next, और क्या क्या function है आपके conduction zone का? Yes, it is going to nothing but transport the air. Transport the air. And yes, it is going to clear the air as well.
from any dead, you know, dust particles as well. So these are the functions of nothing but your conduction zone, जो भी मैंने yellow से लिखा हुआ है. Blue वाले यार respiratory zone, जहाँ पे आपका exchange of gases होता है. Got it? Okay, very nice. Moving on, let's see अब क्या लिखा हुआ है हमारे NCERT में, right? So we have a pair of external nostril. I just told you opening out above the upper lip. आपके upper lip के ऊपर ही open हो रहा है. Same चीज जो हमने यहाँ पढ़ा उसी को हम एक बार read कर रहे हैं. NCERT में क्या लिखा है? ओके खुशी चलो बहुत बढ़िया. ओके इट लीड्स टू अ नेजल चेंबर थ्रू द नेजल पैसेज. आई जस्ट टोल्ड यू आपके नेजल चेंबर थ्रू द नेजल पैसेज ओपन होगा आपके नेजल चेंबर में एक्सटर्नल नेरिस. द नेजल चेंबर ओपन्स इनटू द फैरिंग्स राइट. फैरिंग्स इज नथिंग बट अ कॉमन पैसेज फॉर बोथ फूड एज वेल एज एयर. और फैरिंग्स को भी तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है नेजो फैरिंग्स ओरो फैरिंग्स एंड लैरिंजो फैरिंग्स जिसके बारे में अभी मैंने आपको बता दिया. ओके हाँ जी खुशी क्लियर है बहुत बढ़िया. नाउ अ पोर्शन ऑफ विच इज द कॉमन पैसेज फॉर फूड एंड एयर द फैरिंग्स ओपन्स थ्रू द लैरिंग्स रीजन इनटू द ट्रकिया. दैट्स और दैट आल्सो आई टोल्ड यू आई मेंशनड यू हियर. गॉट इट चलो. लैरिंग्स इज अ कार्टिलेजिनस बॉक्स. एक लैरिंग्स ही है जो 9 कार्टिलेज से बनी हुई है. देयर आर 9 कार्टिलेजेस जिससे आपकी लैरिंग्स बनी हुई है. उसी को हम साउंड बॉक्स भी बोलते हैं बिकॉज यूजुअली इट हेल्प्स इन you know producing some intonation some sound correct which helps in the sound production and hence called as the sound box. Now jab hum detail study karte hain respiratory system ka on Neat Voya channel I have done that also is chapter ka pura detail study wahan pe main larynx ka bhi diagram bana ke dikhati hu all the 9 cartilages usually I mention here. Okay Suchita clear hai bahut badhiya chalo. During swallowing, the glottis can be covered by a thin cartilaginous flap called as epiglottis. ये भी हमने last time पढ़ा था. और इस process को हम क्या बोलते हैं? Deglutition apnea. हम इसे बोलते हैं deglutition apnea. That means when you are swallowing your food, आपकी glottis को close कर देता है epiglottis. मतलब breathing नहीं हो रही है. Absence of breathing is apnea. Deglutition का मतलब है swallowing, right? Okay, flap called epiglottis. Epiglottis, by the way, is also a part of larynx only, right? To prevent the entry of food into the larynx here. Correct? Now, let's see here. Yes, what happens, Suchita? In males called as Adam's, no, in males, thyroid cartilage is called as Adam's apple, not the entire larynx. Larynx has 9 cartilages, 3 paired and 3 unpaired. Out of these 3 unpaired, one is called as thyroid cartilage. That thyroid cartilage has a notch-like structure here. This thyroid notch-like structure, ye jo notch dikh raha hai, this is called as Adam's apple because it is more prominent in males but less prominent in female. The more prominence of this thyroid notch is due to the presence of testosterone. Right, jiska zyada testosterone more prominent that will be. Since testosterone is lacking or very less in case of female, we don't have a prominent thyroid notch. The larynx is not called as Adam's apple. Only the thyroid cartilage, thyroid notch is called as that. Okay, correct. Moving on, let's see here. Now, the trachea is a straight tube extending up to mid-thoracic cavity. Ab ye trachea kaisa dikhta hai? Let's see here. Suppose this is our glottis. ये opening है आपके trachea की opening है glottis, right? And here comes nothing but your trachea. But trachea में enter करने से पहले इसके आसपास present होता है क्या? Larynx, as I just told you, है ना? ये larynx है यहाँ पे, and larynx के सारे cartilages are present here. So these are nothing but larynx. Let me draw the diagram and let me label all of them for you. Okay. This is your glottis here. Okay. And then comes the trachea. Okay. Here comes the trachea. Okay. The trachea divides at 5th thoracic level. Aapke 5th thoracic level mein trachea divide ho jati hai. Right? So this becomes your primary bronchi. Take care. This becomes your primary bronchi. Okay? Right. So this is our trachea. The trachea and the primary, secondary, and tertiary bronchi, all these bronchi are
covered by or are they are supported by cartilaginous rings. इस तरह से आपको cartilaginous rings दिखेंगे. These cartilaginous rings, they are C-shaped. C-shaped क्यों बोलते? Because they are incomplete. So they are like C. आपको सिर्फ पूरा दिखेगा ऐसे ventral part में. पीछे से it is half. तो अगर आपने dorsal part देखा trachea का या bronchi का, so this is how it is going to look like. इस तरह से दिखेगा. ठीक है, incomplete है. सामने से पूरा है, पीछे से ये incomplete है. Right, that is why we call it as C shape hoti hai. Correct. Okay, right. So these are nothing but your tracheal rings here. Let me just finish it. Okay, lekin aapke respiratory bronchioles mein ya fir aapke alveolar duct mein ya alveoli mein ye tracheal rings aapko nahi dikhega. These are your tracheal rings here. They are incomplete. कौन सी किससे बनी हुई है? कार्टिलेज से बनी हुई है. किस कार्टिलेज से? हाइलिन कार्टिलेज. सो दे आर इनकम्प्लीट हाइलिन कार्टिलेजेस. ठीक है, कार्टिलेजेस. गॉट इट? एंड दीज ट्रैकियल रिंग्स, यू विल नॉट फाइंड दिस ट्रैकियल रिंग्स वेयर? इन योर रेस्पिरेटरी ब्रोंकियल्स एंड एल्वियोलर डक्ट. गॉट इट एवरीवन? जस्ट गिव मी अ मोमेंट. हाँ, ओके. अच्छा, एक और बात मुझे बताना था आपको. आई होप यू ऑल नो कि सीबीएसई का आ चुका है डेट शीट. राइट, आई थिंक आपके 4th मई से एग्जामिनेशन स्टार्ट हो रही है एंड 1st जून को फिनिश होगा. सो आप पता कर लो, आप समझ लो कि आपकी नीट कब होने वाली है. प्रोबेबली जून, एंड ऑफ जून तो पक्का होगा ही. ठीक है, एज मुझे जैसा लगता है कि एंड ऑफ जून तक तो आराम, एंड ऑफ जून से पहले ही हो जाएगा आपका नीट का डेट आ चुका होगा. ठीक है, तो उस हिसाब से तैयारी शुरू कर दो, क्योंकि आपके बोर्ड एग्जामिनेशन के इमीडिएटली कुछ ऑब्वियसली बाद ही ये होता है, क्योंकि आपकी सीबीएसई बोर्ड एग्जामिनेशन पोस्टपोन्ड हो गई है. आई डोंट थिंक दिल पोस्टपोन नीट मच मोर. सो जून के एंड वीक तक, या चलो मैक्स टू मैक्स जुलाई में तो होगा ही होगा. ठीक है, सो स्टार्ट कर दो उस हिसाब से तैयारियां. अब मत वेट करो किसी का कि अच्छा पोस्टपोन्ड होगा. डोंट वेट फॉर दैट. इफ यू कीप वेटिंग फॉर पोस्टपोनमेंट, योर लाइफ विल गेट पोस्टपोन्ड. डोंट डू दैट. कभी ना कभी तो यू हैव टू फेस इट. राइट, सो स्टार्ट फेसिंग इट नाउ. बी प्रिपेयर्ड फॉर द वर्स्ट सिचुएशन. एंड यस, डू फॉलो पीपल हु आर एक्चुअली इंटरेस्टेड इन टीचिंग यू रादर देन यू नो एंटरटेनिंग यू एंड रूइनिंग योर लाइफ. डोंट डू दैट. है ना, एकदम प्रॉपर चूज अ प्रॉपर गाइड. एक अच्छे गाइड को चूज करो जो भी आपको सूट करे, जो भी गाइड आपको चूज करे, यू नो सॉरी सूट करे, आप उसे चूज करो. राइट, एंड स्टार्ट प्रिपेयरिंग. सी, यहाँ पे फ्री एजुकेशन मिल रहा है, घर पे एजुकेशन मिल रहा है. यू डोंट हैव टू गो एनीवेयर. यू जस्ट एट यू नो फ्रॉम योर कम्फर्ट जोन यू आर स्टडिंग. सो जब आदमी कम्फर्ट जोन में होता है ना, वो ज़्यादा बेटर रिटेन करती है चीज़ों को. है ना, तो आप बेटर तरीके से रिटेन कर रहे हो, आपके पास इतना अच्छा मौका है. सो स्टार्ट प्रिपेयरिंग फॉर द वर्स्ट सिचुएशन. ऑलवेज प्रिपेयर फॉर द वर्स्ट सिचुएशन, दैट विल हेल्प यू. ओके, हाँ जी विवेशियस, बहुत बढ़िया. ओके, राइट. सो यस, दिस इज नथिंग बट दिस पर्टिकुलर पार्ट इज कॉल्ड एज कैरिना. कैरिना क्या है? दैट इज द बाइफर्केशन ऑफ द ट्रैकिया. राइट, एंड कैरिना आपका यूजुअली फिफ्थ थोरासिक वर्टीब्रे में आपको दिखेगा. फिफ्थ थोरासिक वर्टीब्रे के लेवल में आपकी ट्रैकिया डिवाइड होके क्या बन जाती है? इट बिकम्स प्राइमरी ब्रोंकस. दो तो प्राइमरी ब्रोंकाई है ना. नाउ द प्राइमरी ब्रोंकाई नाउ एंटर्स इनटू ईच लंग्स. ईच लंग में ये एंटर होगा एंड इट विल डिवाइड इनटू नथिंग बट सेकेंडरी ब्रोंकाई, देन टर्शियरी ब्रोंकाई एंड फाइनली योर ब्रोंकियोल्स. राइट, फाइनली योर ब्रोंकियोल्स. सो लेट्स सी हियर कि क्या लिखा हुआ है आपके ट्रकिया के बारे में इन योर एनसीईआरटी. थैंक यू सुचिता, थैंक यू सो मच. ओके, नाउ विच डिवाइड्स एट द लेवल ऑफ फिफ्थ थोरासिक वर्टीब्रे इनटू राइट एंड लेफ्ट प्राइमरी ब्रोंकाई. आई टोल्ड यू ईच ब्रोंकाई, लेट्स सी हियर, ईच ब्रोंकाई अंडरगोज रिपीटेड डिवीजन. रिपीटेड डिवीजन मतलब दो ही बार डिवीजन होता है उसका, इंटू टर्शरी एंड सेकेंडरी. टर्शरी फिर आपकी डिवाइड होती है इंटू मेनी ब्रोंकियोल्स. राइट, टू फॉर्म सेकेंडरी टर्शरी ब्रोंकाई एंड ब्रोंकियोल्स एंडिंग अप इंटू अ वेरी थिन टर्मिनल ब्रोंकियोल. टर्मिनल ब्रोंकियोल तक आपका कंडक्ट, क्या पार्ट है? कंडक्शन जोन है. एक्सचेंज जोन कहाँ से शुरू होता है? रेस्पिरेटरी से. एक और बात आपको पूछना चाहिए
कि मैम ये जो ट्रैकियल रिंग्स आप बता रहे हो है ना, जैसे कि देखो दी इनिशियल दी ट्रैकिया प्राइमरी सेकेंडरी एंड टर्शरी ब्रोंकाई एंड इनिशियल ब्रोंक्यूल्स आर सपोर्टेड बाय इनकम्प्लीट कार्टिलेजिनस रिंग। तो ये कार्टिलेजिनस रिंग आपको रेस्पिरेटरी ब्रोंक्यूल में या एल्वियोलर डक्ट में या एल्वियोलाई में क्यों नहीं मिलता है? बिकॉज उनको जरूरत नहीं है। डू यू नो ट्रैकियल रिंग्स का फंक्शन क्या है? ओके लेट्स इमेजिन, एक मिनट रुको, ये आप सोचो ये आपका जो टिश्यू पेपर है, दिस टिश्यू पेपर इज ट्रैकिया। मैंने इसको इस तरह से गोल ट्रैकिया बना रही हूँ, ठीक है, रुको एक मिनट, ये ट्रैकिया है, ठीक है। आई होप आपको दिख रहा होगा, इतना ज़्यादा शार्प सिस्टम नहीं है, बट आई होप यू कैन सी हियर, दिस इज द ट्रैकिया। आप इमेजिन करो इसको एज अ पाइपलाइन। अब जब आप एयर को इनहेल कर रहे हो या एक्सहेल कर रहे हो, व्हाट इज हैपनिंग हियर, ये कोलैप्स हो जाएगा। दिस इज योर ट्रैकिया, सपोज ये ट्रैकिया का ओपनिंग है, तो व्हेन यू आर इनहेलिंग ये यू आपका इन्फ्लेट होगा, एक्सहेल करते वक्त ये कोलैप्स हो सकता है, इट कैन गेट कोलैप्स। इसी कोलैप्स को रोकने के लिए इस पाइपलाइन के अंदर कार्टिलेजिनस रिंग प्रेजेंट है। सो अब जब आप इसको कोलैप्स करने की कोशिश करोगे, जब आप एक्सहेल करोगे, पूरा कोलैप्स नहीं होगा, इसको प्रोटेक्ट कर रहा है ये, वरना पूरा कोलैप्स हो गया तो क्या हो जाएगा, दोनों ट्रैकिया की वॉल एक दूसरे के साथ चिपक गई। इसी को प्रिवेंट करने के लिए ट्रैकियल रिंग्स प्रेजेंट है। अब इस ट्रैकियल रिंग्स की जरूरत नहीं है किसको, रेस्पिरेटरी ब्रोंकियोल्स को, एल्वियोलाई को, एल्वियोलर डक्ट को, क्योंकि उनके पास स्मूथ मसल प्रेजेंट है, उनके इन्फ्लेशन डिफ्लेशन को स्मूथ मसल कंट्रोल कर रहा है, दैट्स व्हाई दे डोंट नीड ट्रैकियल रिंग्स। ये स्मूथ मसल ट्रैकिया व्रकिया में नहीं है, गॉट इट, ओके। हाँ जी, लेट्स सी हियर, चलो आगे बढ़ते हैं। ईच टर्मिनल ब्रोंक्यूल गिव राइज टू नंबर ऑफ वेरी थिन इरेग्युलर वॉल्ड एंड वास्क्यूलराइज्ड बैग लाइक स्ट्रक्चर कॉल्ड एज एल्वियोलाई, है ना। एल्वियोलाई कैसे दिखती है, लेट्स सी हियर, सपोज दिस इज योर एल्वियोलाई हियर, ये आपकी एल्वियोलाई है, एक सिंगल एल्वियोलाई है। ऐसे कई सारे एल्वियोलाई एक सिंगल एल्वियोलर सैक में प्रेजेंट होगी, यहाँ पे एक और एल्वियोलाई होगी, ठीक है, एक और एल्वियोलाई है, यहाँ पे एक और एल्वियोलाई है, ऐसे कई सारे एल्वियोलाई एक सिंगल एल्वियोलर सैक के अंदर प्रेजेंट है। सपोज दिस इज द एल्वियोलर सैक हियर, ठीक है, ये आपकी एल्वियोलर सैक है। लेट्स इमेजिन इस सैक के साथ, इस सैक में कौन ओपन हो रहा है, आपकी एल्वियोलर डक्ट, ये है आपकी एल्वियोलर डक्ट जो आपके ईच एल्वियोलाई में जाके खुल रही है इस तरह से, ठीक है, इस तरह से खुल रही है। सो दिस इज व्हाट, दिस इज योर एल्वियोलर डक्ट हियर, करेक्ट, ओके, एंड दिस इज नथिंग बट योर व्हाट एल्वियोलाई, ये आपकी एल्वियोलाई है, एंड दिस इज नथिंग बट द एल्वियोलर सैक हियर, ये आपकी एल्वियोलर सैक है, ओके, एल्वियोलर सैक, गॉट इट सुचिता, बहुत बढ़िया, यस एब्सोल्युटली राइट स्वीटी, बिल्कुल सही खुशी, शैलजा एब्सोल्युटली राइट, ओके, दिख रहा है शैलजा, ओके, आई डोंट नो वेदर मतलब ओबीएस में उतना अच्छे से दिखता है कि नहीं, आई हैव नो आइडिया, एनीवे चलो। अब ये जो आपकी एल्वियोलाई है, व्हाट एग्जैक्टली द एल्वियोलाई इज मेड अप ऑफ, सबसे पहले एल्वियोलाई में आपको दिखेगा एक बेसमेंट मेम्ब्रेन, ठीक है। बेसमेंट मेम्ब्रेन जब मैंने नाम लिया है, मतलब इसमें कोई एपिथीलियल टिश्यू होना चाहिए, क्योंकि बेसमेंट मेम्ब्रेन आपको सिर्फ और सिर्फ एपिथीलियल टिश्यू में ही दिखता है और किसी में नहीं, और किसी भी टिश्यू में आपको बेसमेंट मेम्ब्रेन की ज़रूरत नहीं है। ऐसा क्यों है, बिकॉज आपकी एपिथीलियल टिश्यू के पास ब्लड वेसल नहीं है, दे नीड न्यूट्रिएंट्स एंड द न्यूट्रिएंट्स इज सप्लाइड बाय द बेसमेंट मेम्ब्रेन, वन, एंड दे होल्ड्स द एपिथीलियल सेल लेयर। सो सपोज दिस इज द बेसमेंट मेम्ब्रेन, ये आपका क्या है, दिस इज द बेसमेंट मेम्ब्रेन, करेक्ट, और इसके ठीक ऊपर आपको क्या दिखेगा, यू विल सी कपल ऑफ सेल्स प्रेजेंट इन हियर। नंबर वन सेल्स जो बहुत ही थिन है, ठीक है, थिन एकदम फ्लैटेंड सेल्स है, इस तरह से आपको दिख रहा होगा, करेक्ट, ओके, दीज आर द फ्लैटेंड सेल्स दैट यू सी, आई होप यू आर एबल टू सी व्हाट आई एम राइटिंग हियर, ओके राइट, सो दीज आर नथिंग बट सर्टेन स्मॉल फ्लैटेंड सेल्स दैट यू सी, एंड ऑब्वियसली स्मॉल फ्लैटेंड सेल्स को हम क्या बोलते हैं, वी कॉल इट एज स्क्वामस एपिथीलियम, राइट। सो दिस इज योर न्यूमोसाइट वन, इनका नाम है न्यूमोसाइट वन, एंड न्यूमोसाइट वन इज कम्पोज ऑफ वॉट, स्क्वामस एपिथीलियम, और स्क्वामस एपिथीलियम का काम क्या है, डिफ्यूशन ऑफ एयर
इसी के थ्रू आपका क्या हो रहा है, एक्सचेंज ऑफ गैसेस है ना, एक्सचेंज ऑफ गैसेस या फिर डिफ्यूजन ऑफ गैसेस आप बोल सकते हो, राइट, डिफ्यूजन ऑफ गैसेस। अब कंटिन्यूअसली आपकी O2 CO2 इससे डिफ्यूज आउट, डिफ्यूज इन एंड डिफ्यूज आउट हो रही है, राइट, कंटिन्यूअसली ऐसे जा रही है एंड CO2 अंदर आ रहा है, करेक्ट, इस तरह से कंटिन्यूअसली चल रहा है। बट कंटिन्यूअसली आपकी O2 CO2 की डिफ्यूजन की वजह से फ्रिक्शन क्रिएट हो रहा है, सरफेस टेंशन इंक्रीज हो रहा है। इस सरफेस टेंशन को रिड्यूस करने के लिए हमें क्या करना है, हमें एक और सेल की ज़रूरत है जो थोड़ा क्यूबॉइडल है, ये क्यूबॉइडल सेल्स है, ठीक है, दीज आर द क्यूबॉइडल सेल्स। ये क्यूबॉइडल सेल्स का नाम क्या है, वी कॉल इट एज न्यूमोसाइट 2, इसका नाम है न्यूमोसाइट 2। ये क्या करता है, ये आपका सर्फेक्टेंट रिलीज करता है, सर्फेक्टेंट रिलीज करता है। कौन है सर्फेक्टेंट यहाँ पे, लेसाइथिन। लेसाइथिन इज अ फॉस्फोलिपिड, हमने ये बायोमोलिक्यूल्स में पढ़ा था। दिस लेसाइथिन इज स्प्रेडेड ऑल ओवर द सर्फेस ऑफ द इनर वॉल ऑफ एल्वियोलाई, कैन यू सी हियर, ये आपकी लेसाइथिन की लेयर पूरे एल्वियोलाई को कवर करती है। तो जब O2 CO2 डिफ्यूज इन एंड डिफ्यूज आउट हो रहा है, इस लेसाइथिन को क्रॉस करते हुए हो रहा है, ये सरफेस टेंशन को रिड्यूस कर देता है एंड प्रिवेंट द एल्वियोलाई फ्रॉम कोलैप्सिंग, एल्वियोलाई को भी कोलैप्स करने से ये रोकता है। अगर किसी में ये सर्फेक्टेंट नहीं है, दैट पर्सन विल सफर फ्रॉम एम्फाइसीमा, है ना, आपने शायद सुना होगा डिजीज कॉल्ड एज एम्फाइसीमा, जो यूजुअली स्मोकर्स में बहुत ज़्यादा ये डिसऑर्डर देखा जाता है। सिर्फ स्मोकर्स में नहीं, कुछ कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो जन्म से ही उनकी लेसाइथिन नहीं प्रोड्यूस हुई होती है, दे ऑल्सो सफर फ्रॉम एम्फाइसीमा। क्यों, क्योंकि जैसे एल्वियोलाई एक एक करके कोलैप्स हो रही है, जगह ही नहीं बची एयर के डिफ्यूजन के लिए, एल्वियोलाई ही तो डिफ्यूजन कर रही थी ना, तो हमेशा बॉडी को कमी ही रहेगी O2 की, राइट, दैट इज एम्फाइसीमा। प्री मैच्योर बेबी बच्चों, प्री मैच्योर बेबीज जो होते हैं, जो सातवें महीने में या सिक्स मंथ में जो आपका बाई चांस डिलीवरी हो जाता है, या फिर ड्यू टू सर्टेन कॉम्प्लिकेशन बच्चे पैदा हो जाते हैं प्री मैच्योरली, उनको इंक्यूबेटर में क्यों रखा जाता है, क्योंकि इंक्यूबेटर में उनको इसीलिए रखा जाता है, उनकी सर्फेक्टेंट प्रोड्यूस ही नहीं हुई है। सर्फेक्टेंट प्रोड्यूस होता है थर्ड ट्राइमेस्टर के एंड में, मतलब आठवें या नाइन्थ मंथ में होता है सर्फेक्टेंट प्रोड्यूस। अब जो सातवें महीने में पैदा हो गया बच्चा, उसके पास तो लेसाइथिन नहीं है, और वो बाहर आने के बाद पहली बार ब्रीदिंग स्टार्ट करता है, उसका तो इमीडिएटली कोलैप्स हो जाएगा, द बेबी में डाई, राइट, तभी उनको इंक्यूबेटर में रखा जाता है। एंड दोज बेबीज, वो प्री मैच्योर बेबीज हमेशा कुछ ना कुछ रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर से सफर करते हैं, है ना, दे हैव वेरी पुअर रेस्पिरेटरी सिस्टम, क्योंकि उनकी लेसाइथिन एडिक्वेट अमाउंट में नहीं प्रोड्यूस होती है। गॉट इट, ठीक है, ओके जी, हाँ जी, मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट, लेट्स सी है आगे क्या लिखा हुआ है। नाउ द ब्रांचिंग नेटवर्क ऑफ ब्रोंकाई, ब्रोंक्यूल्स एंड एल्वियोलाई कंप्राइज द लंग्स। आई टोल्ड यू लंग्स के अंदर आपको क्या क्या दिखेगा, अ लंग्स हैज ब्रोंकाई, ब्रोंक्यूल्स एंड एल्वियोलाई, इट डज नॉट हैव अ ट्रैकिया। ट्रैकिया तो लंग्स के बाहर है ना, यहाँ पे आपने जो देखा था, द लंग्स आर प्रेजेंट हियर, यहाँ पे लंग्स प्रेजेंट है, दिस इज योर लंग हियर, राइट, ये आपकी लंग है। लंग के बाहर प्रेजेंट है आपकी ट्रैकिया, अंदर क्या क्या प्रेजेंट है, ब्रोंकाई, सेकेंडरी एंड टर्शरी ब्रोंक्यूल्स एंड एल्वियोलाई। गॉट इट, ओके, हाँ जी, आगे बढ़ते हैं, लेट्स सी हियर, ओके जी, लेट मी ब्लॉक दिस पर्सन, आई डोंट थिंक ही इज इंटरेस्टेड इन स्टडीइंग, ही इज जस्ट हियर टू टाइम पास, पता चल रहा है आपका फ्यूचर कितना पानी में जा रहा है। एनीवे, वी हैव टू लंग्स व्हिच आर कवर्ड बाय अ डबल लेयर्ड प्लूरा, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, क्वेश्चन पूछा जाता है। See, being a human, being a mammal, we also have coelom present in our body, क्योंकि हम कॉर्डेट हैं, तो हमारे पास चार coelom होता है, दो प्लूरल coelom जिसके अंदर लंग्स प्रेजेंट है, एक pericardial coelom जिसके अंदर हार्ट प्रेजेंट है, और एक बड़ा सा abdominal coelom जिसमें स्टमक, सम पार्ट ऑफ योर स्मॉल इंटेस्टाइन, लिवर, पैनक्रियास, ये सब प्रेजेंट है, करेक्ट। तो लंग कौन से वाले coelom में प्रेजेंट होगा, प्लूरा में। So, this is suppose your lung here. Let's imagine कि ये हमारा lung है यहाँ पे, correct? This is our lung here, right lung, and this is your left lung. As we all know, the left lung is slightly shorter in size than the large one, the right one.
Why it is so? Because it has a cardiac notch present in it. इसमें एक कार्डियक नॉच प्रेजेंट होता है. ये कार्डियक नॉच का मतलब क्या है? आपके हार्ट का जो वेंट्रिकुलर पार्ट है वो इस तरफ टिल्टेड रहता है. एज यू कैन सी इन दिस पर्टिकुलर डायग्राम, सपोज दिस इज योर हार्ट हियर, द लेफ्ट वेंट्रिकल इज स्लाइटली टिल्टेड टू दिस साइड, है ना, स्लाइटली टिल्टेड टू दिस साइड. तो उसको एकोमोडेट करने के लिए कार्डियक नॉच प्रेजेंट है, करेक्ट. अब जो दो आपको जो गैप दिख रहा है, दिस गैप दैट यू सी बिटवीन टू सक्सेसिव लंग्स, दैट इज कॉल्ड एज योर मीडियास्टीनम. इसे हम बोलते हैं मीडियास्टीनम. ये मीडियास्टीनम में क्या क्या प्रेजेंट है? मीडियास्टीनम में आपको ट्रकिया दिखेगा, पार्ट ऑफ ट्रकिया, हार्ट दिखेगा ऑब्वियसली, एंड सम पार्ट ऑफ ईसोफेगस एंड एओटा इज ऑल्सो प्रेजेंट इन द मीडियास्टीनम. Now, as I was talking about the lung pleural membrane, they are covered by two pleural membrane, double wall pleural membrane. एक जो आपके ठीक lung के tissue के साथ ही एकदम उसके near present है, जो मैं yellow color से बना रही हूँ, this is called as your visceral pleural membrane. This is your visceral pleural membrane, correct? और यहाँ पे आपका प्रेजेंट है, इसके ठीक थोड़ा सा थोड़े से गैप में, इतना सारा गैप नहीं है जितना मैंने दिखाया आपको, इसके थोड़े से गैप के बाहर ही आपको दिखेगा प्रेजेंस ऑफ द पराइटल प्लूरल मेम्ब्रेन. दिस इज योर पराइटल प्लूरल मेम्ब्रेन, राइट. इन दोनों के बीच में जो आपको ये कैविटी दिखती है, दिस पर्टिकुलर कैविटी हियर, दिस इज कॉल्ड एज प्लूरल कैविटी. And the pleural cavity is filled with a fluid called as pleural fluid. इस pleural fluid को किसने बनाया? Visceral and parietal ने ही secrete किया है. ये क्या करता है? It's a shock absorber and protect the internal vital organ. What is the internal vital organ? We are talking about the lungs here. Now when we are talking about the right lung and the left lung, सिर्फ size के अलावा भी इसमें कुछ ना कुछ और भी differences है. जैसे कि योर राइट लंग इज डिवाइडेड इनटू थ्री लोब्स विद द हेल्प ऑफ टू फिशर्स. दो फिशर्स आपको दिखेगा, एक है आपकी हॉरिजॉन्टल फिशर, यहाँ पे जो आपको दिख रहा है दिस इज हॉरिजॉन्टल फिशर, ठीक है, हॉरिजॉन्टल फिशर, एंड देर इज अ ऑब्लिक फिशर हियर. ये ऑब्लिक है, इसे ऑब्लिकली प्रेजेंट है, इसलिए इसको हम ऑब्लिक फिशर बोलते हैं. इसने क्या किया हुआ है? हेलो अयात, वेलकम टू द क्लास. ओके, दे हैव डिवाइडेड द लोब ऑफ द लंग, राइट लंग इनटू थ्री लोब्स, सुपेरियर, मीडियन एंड इंफीरियर. बट व्हेन यू टॉक अबाउट द लेफ्ट लंग, इसको सिर्फ दो ही लोब में डिवाइड किया हुआ है विद द हेल्प ऑफ द ऑब्लिक फिशर. तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ऑब्लिक फिशर, करेक्ट. ऑब्लिक फिशर ने इसको डिवाइड किया हुआ है इंटू टू लोब्स, वन एंड टू. तो अगर क्वेश्चन पूछा जाए हाउ मेनी फिशर्स डू यू सी इन योर राइट लंग, टू, इन लेफ्ट लंग, वन. ऑब्लिक फिशर कैन बी फाउंड इन विच लंग? बोथ लंग. हॉरिजॉन्टल फिशर कैन बी फाउंड इन विच लंग? ओनली राइट लंग. गॉट इट? ओके, लेट्स सी हियर आगे हमारी एनसीईआरटी में क्या लिखा हुआ है. ओके, सो वी हैव टू लंग्स विच आर कवर्ड बाय अ डबल लेयर प्लूरा विथ प्लूरल फ्लूइड बिटवीन देम. It reduces friction on the lung surface. The outer pleural membrane is in close contact with the thoracic cavity, right? ये outer वाला जो है वो thoracic cavity के closure है और inner वाला lung tissue के closure है, right? Whereas the inner pleural membrane is in contact with the lung surface. I told you the same. जो चीजें हमने पढ़ी उसी को मैं यहाँ पे लिख रही हूँ. Yes, Khushi, absolutely right. बिल्कुल सही. Now, the part starting with external nostrils up to the terminal bronchiole constitutes the conducting part. हमने अभी ये पढ़ा था, मैंने आपको conduction zone के बारे में समझाया, उसकी function भी मैंने बताई. Whereas the alveoli and their ducts are the form the respiratory or exchange part of the respiratory system. इनका भी मैंने function आपको समझाया. The conducting part transports the atmospheric air to the alveoli, clears it from foreign particle, humidifies and also bring the air to body temperature. I told you all these things. ये मैंने already notes में लिख दिया है अभी NEET वाले में. Same thing we are learning in the NCERT as well, right? Okay, exchange part is the site of actual diffusion of O2 and CO2 between blood and atmospheric air.
दिस ऑल्सो आई हैव टोल्ड यू द एक्सचेंज पार्ट इज द साइट फॉर एक्चुअल डिफ्यूजन, है ना, जो आपकी एल्वियोलाई है, रेस्पिरेटरी ब्रोंकियोल एंड एल्वियोलर डक्ट, वो एक्चुअल डिफ्यूजन में हेल्प करता है. कैसे? न्यूमोसाइट वन के बारे में मैंने आपको अभी पढ़ाया था. करेक्ट? ओके, राइट. दिस इज योर एनसीईआरटी डायग्राम जिसमें सारी पूरी लंग्स का डायग्राम बना हुआ है, ट्रकिया, ब्रोंकाई, ब्रोंकियोल्स एंड येस द एल्वियोलर वॉल्स एज वेल, एंड ऑल्सो टॉक्ड अबाउट द प्लूरल मेम्ब्रेन. आई हैव ऑलरेडी शोन यू इन द डायग्राम. मूविंग ऑन, लेट्स सी. The lungs are situated in the thoracic chamber, right? आप सबको पता है the lung is situated in the thoracic chamber here. Just a second. Okay. कहाँ गया ये? So this is the thoracic chamber where you will find the rib cage, right? You will find the diaphragm. You will also find nothing but what else is present here? The sternum. इसके आगे sternum present है. So let's talk about the thoracic cavity. है ना, या थोरैसिक केज किस किस चीज से बनी हुई है? लेट मी ड्रॉ इट फॉर यू. थोरैसिक कैविटी, या उसको हम केज भी बोल सकते हैं. सो लेट्स सी हियर. सपोज दिस इज योर लंग हियर. ये सपोज आपका लंग है. मैं लैटरल व्यू शो करूंगी. आई शो यू द लैटरल व्यू. दिस इज सपोज इज आवर लंग्स. इसके ठीक पीछे लंग, आपके लैटरल साइड में पीछे यहाँ पे क्या प्रेजेंट है? हियर यू विल सी नथिंग बट द वर्टिबल कॉलम. यहाँ पे आपको वर्टिबल कॉलम दिख रही है. सो डॉर्सली आपको वर्टिबल कॉलम दिखेंगी. ओके, हियर इज योर वर्टिबल कॉलम. ओके, राइट. एंड यस, ऑब्वियसली दिस इज नथिंग बट योर वेंट्रली. आपको क्या दिखेगा? यू विल सी स्टर्नम. यहाँ पे स्टर्नम प्रेजेंट है. Ventrally sternum. Let me write, label them. ये sternum है. This is your vertebral column here. Vertebral column. Okay. जो आपके dorsal side में present है, थोड़ा सी cavity के. Right. So dorsally the lung is protected by the vertebral column. Ventrally it is protected by the sternum. And laterally it is protected by the rib cage. यहाँ पे आपको rib cages दिखेंगी. Laterally it is protected by the rib cage. Can you see it here? इस तरह से rib cage attached है. Okay, इस तरह से rib cage is attached है. So these are the ribs. The ribs are protecting the lungs laterally. और नीचे से पोस्टेरियरली क्या प्रेजेंट है? पोस्टेरियरली यहाँ पे आपको क्या दिखेगा? यहाँ पे आपको डायफ्राम दिखेगा. हियर यू विल सी नथिंग बट द डायफ्राम प्रेजेंट हियर. ओके, ये आपकी डायफ्राम है. सो दिस इज डायफ्राम. ओके, एंड द डायफ्राम इज नथिंग बट योर पोस्टेरियर. Posteriorly diaphragm से प्रोड. सो दिस इज नथिंग बट योर एंटायर थोरासिक केज. यही चीज लिखी हुई है हमारी एनसीईआरटी में, देख लेंगे. द लंग्स आर सिचुएटेड इन द थोरासिक चेंबर विच इज एनाटॉमिकली एन एयर टाइट चेंबर. आई जस्ट टोल्ड यू इन द सेम डायग्राम हियर, राइट. ओके, द थोरासिक चेंबर इज फॉर्म्ड डॉर्सली बाई द वर्टिबल कॉलम, वेंट्रली बाई द स्टर्नम, लैटरली बाई द रिब्स एंड ऑन लोअर साइड, मतलब पोस्टेरियरली क्या प्रेजेंट है? डोम शेप डायफ्राम. इन द डायग्राम आई हैव ऑल्सो मेंशन्ड द सेम हियर. ओके, राइट. द एनाटॉमिकल सेटअप ऑफ लंग्स एंड थोरैक्स इज सच दैट एनी चेंज इन द वॉल्यूम ऑफ थोरासिक कैविटी विल बी रिफ्लेक्टेड इन द लंग. क्या बोला है? अगर आप अपने थोरासिक कैविटी को इंक्रीज कर रहे हो By during inhalation, आप क्या notice करते हो आपके body में क्या changes? That your thoracic cavity is inflating. So उससे आपके lungs का भी volume increase होता है, right? So that they are related. अगर आप exhalation के वक्त क्या notice करते हो, आपकी thoracic cavity deflate हो चुकी है, तो आपकी lungs भी deflate होगी. So any changes in the volume of your thoracic cavity will bring a change in your lung pulmonary volume as well. Got it? Okay, correct. हाँ जी. Now such an, yes sweetie, बिल्कुल सही. Diaphragm is a mammalian character. You will only find diaphragm in mammal. And your diaphragm is made up of what? It is a muscle. It is made up of phrenic muscle. वो phrenic muscle से बनी हुई होती है. Such an arrangement is essential for breathing as we cannot directly alter the pulmonary volume. हम अपने आप अपने आपके lungs के पास brain नहीं है कि वो अपने आप inflate and deflate करेगा.
लंग को इन्फ्लेट एंड डिफ्लेट करने के लिए आपको मैकेनिकली वो चीज करना पड़ेगा बाय इंक्रीजिंग योर थोरैसिक वॉल्यूम और डिक्रीजिंग इट विद द हेल्प ऑफ ऑब्वियसली मसल्स, राइट? ओके, अब रेस्पिरेशन कैसे होगा? हमने स्ट्रक्चर तो पढ़ लिया रेस्पिरेटरी ऑर्गन का. नाउ वी नीड टू सी कि रेस्पिरेशन होता कैसे है. सो रेस्पिरेशन इन्वॉल्व्स द फॉलोइंग स्टेप्स. सबसे पहले ब्रीदिंग और पल्मोनरी वेंटिलेशन बाय विच द एटमॉस्फेरिक एयर इज ड्रॉन इन एंड CO2 रिच एल्वियोलर एयर इज रिलीज्ड आउट. आई शोड यू इन द प्रीवियस स्लाइड कि किस तरह से O2 एंटर कर रहा है फ्रॉम एटमॉस्फेयर टू एल्वियोलाई टू ब्लड टू टिश्यू एंड CO2 ऑपोजिट पाथवे को फॉलो कर रहा है फ्रॉम टिश्यूज टू ब्लड टू एल्वियोलाई टू एटमॉस्फेयर, करेक्ट? डिफ्यूजन ऑफ गैसेस अक्रॉस द एल्वियोलर मेम्ब्रेन, ये भी हमने पढ़ा. एल्वियोलर मेम्ब्रेन के थ्रू आपका क्रॉस कर रहा है. क्या क्या प्रेजेंट है आपके एल्वियोलर मेम्ब्रेन में? लेट्स सी हियर. ये आपका एल्वियोलाई है ना, ये आपकी एल्वियोलाई है. जस्ट अ सेकेंड, एक मिनट. Okay, this is your alveoli here. The alveoli has a basement membrane, as we all know. यहाँ पे एक basement membrane present है. Just give me a moment, guys. एक minute, just a second. Let me just finish it. Okay, this is your basement membrane. Okay, and somewhere here is nothing but the presence of your blood vessel. यहाँ पे blood vessel present है आपका. This is your blood vessel की endothelium. Let me just finish it and then I'll label it and explain you, okay? Just a second, guys. Here we go. And the blood vessel endothelium are almost done. Okay, I think we are done here. So this is your endothelium of blood vessel, ठीक है, right? Then comes nothing but your basement membrane. ये है basement membrane of the alveolar wall, right? और इसके ऊपर क्या present है आपकी? Squamous epithelium. Somewhere here the squamous epithelium is present along with the pneumocyte too as well. ये मैंने already आपको explain कर दिया था, okay? Right, so here we go. Okay, here we go. This is your squamous epithelium, right? Alveolar epithelium. तो ये तीन जो layer आपको मैंने यहाँ लिख के दिया है, यही तीन आपकी respiratory surface है. Number one is your alveolar epithelium, number two your basement membrane and number three the endothelium of blood vessel. ये तीन मिलके क्या बनाती है आपकी? Respiratory membrane. ये बनाती है आपकी respiratory membrane here, correct? Okay, let's see here. यही चीज लिखी हुई है, the alveolar membrane. ट्रांसपोर्ट ऑफ गैसेस बाई द ब्लड. अब ब्लड में जैसे ही आपकी O2 आ चुकी है ना, ब्लड में जैसे ही आपकी O2 आ चुकी है, द O2 वुड बी कैरीड टू डिफरेंट पार्ट ऑफ योर बॉडी वाया हीमोग्लोबिन, करेक्ट? डिफ्यूजन ऑफ O2 एंड CO2 बिटवीन ब्लड एंड टिश्यू. ऑब्वियसली ब्लड एंड टिश्यू हमने ये पढ़ा था ना, एटमोसफेयर से एल्वियोलाई, राइट? एल्वियोलाई से आपका ब्लड एंड ब्लड टू टिश्यू, है ना, ब्लड टू टिश्यू. दिस इज द पाथवे हियर. यूटिलाइजेशन ऑफ O2 बाय द सेल्स. अब हर एक टिश्यूज में O2 जब पहुंच चुका है, हम O2 क्यों ले रहे थे? हर एक मेटाबॉलिकल प्रोसेस में O2 की जरूरत है ताकि एनर्जी डिराइव हो सके, ATP मिल सके, एरोबिक आप मेटाबॉलिकल फंक्शन शो कर रहे हो फॉर कैटाबॉलिक रिएक्शन एंड रिजल्टेंट रिलीज ऑफ CO2. इसी CO2 को फिर हम टिश्यू से ब्लड से एल्वियोलाई, एल्वियोलाई से एटमोसफेयर से बाहर निकाल देंगे, राइट? नाउ वी नीड टू सी द मैकेनिज्म ऑफ ब्रीथिंग. मैंने अभी बोला कि हम अपने आप अपने लंग के वॉल्यूम को चेंज नहीं कर सकते हो. यू नीड द हेल्प ऑफ द मसल्स विच कैन इंक्रीज और डिक्रीज योर थोरासिक वॉल्यूम. कोई भी चेंज आपके थोरासिक वॉल्यूम में आया, सेम चेंज आपके एल्वियोलाई में भी, सॉरी आपके लंग्स में भी आएगा. सो ये चेंजेस हम ला कैसे रहे हैं ड्यूरिंग इंस्पिरेशन एंड एक्सपिरेशन? दैट वी आर गोइंग टू स्टडी फॉर इन मैकेनिज्म ऑफ ब्रीदिंग. जस्ट गिव मी अ मोमेंट. ओके, लेट्स सी हियर. नाउ जैसे शुरुआत में ही मैंने आपको बताया था, योर ब्रीदिंग इन्वॉल्व्स टू स्टेजेस, दो स्टेजेस होती है.
inspiration, during which the atmospheric air is drawn in, and expiration by which the alveolar air is released out. Correct? The movement of air into and out of the lungs is carried out by creating a pressure gradient between lungs and the atmosphere. Ye pressure gradient kya hai? You have to create a pressure gradient by increasing or decreasing the thoracic volume. So wo aap kaise kar sakte ho? Let's see here. Obviously, ye suppose aapka lung hai. This is suppose is your lung here. Right? Ye sab suppose thoracic cavity hai. So thoracic cavity में air तभी आएगा जब आपका यहाँ पे atmospheric pressure is high and यहाँ पे जब आपकी atmospheric pressure is low, alveolar pressure is low. High pressure to lower pressure आपकी movement होती है. Usually the pressure in your atmosphere is around 760 millimeter mercury और अंदर कितना होता है 758 मिलीमीटर मर्क्यूरी. तो हमें इसको क्या करना पड़ेगा, ये आसानी से द एयर कैन कम इन. ये आपका 758 mmHg कब होता है, जब आप इनहेल कर रहे हो. यूजुअली इट इज द सेम, वेट लेट मी राइट इट वंस अगेन फॉर यू. शुरुआत से यहाँ पे भी 760 मिलीमीटर मर्क्यूरी अभी फिलहाल है. दिस इज एट रेस्ट, आप रेस्ट में हो, ठीक है. अब आपको सेम पार्शियल प्रेशर टू सेम पार्शियल प्रेशर तो मूवमेंट नहीं होगी. यू हैव टू डिक्रीज द पार्शियल प्रेशर इनसाइड ताकि हायर पार्शियल प्रेशर से लोअर पार्शियल प्रेशर मूवमेंट हो. तो आप क्या क्या चेंजेस लाओगे, आप अपने थोरैसिक कैविटी को इनक्रीज करोगे. ये आपने अपने थोरैसिक कैविटी को इनक्रीज किया. कैसे इनक्रीज किया, बाय इन्फ्लेटिंग इट. तो अब प्रेशर अंदर कितना हो गया 758 mmHg, बाहर कितना हो गया 760 mmHg. अब आसानी से एयर इनसाइड हो सकता है. दिस इज प्रेशर ग्रेडियंट. अब हमने कैसे इनफ्लेट किया, दैट वी नीड टू सी किस तरह से हम करते हैं. सो विद द हेल्प ऑफ सर्टेन मसल्स. सो लेट्स सी हियर कि आपके एनसीईआरटी में क्या लिखा हुआ है, देन आई विल गिव यू द नीड पॉइंटर्स एंड देन हम डीपीपीस करेंगे. ये लास्ट टॉपिक है. इंस्पिरेशन कैन अकर इफ द प्रेशर विद इन द लंग्स, दैट इज इंट्रा पल्मोनरी प्रेशर, इज लेस दैन द एटमोस्फेरिक प्रेशर. आई जस्ट टोल्ड यू है ना, हायर टू लोअर. That is, there is a negative pressure in the lungs. तभी हम लोग negative breathing show करते हैं. Human usually show negative breathing. Yeah, your mammals show negative breathing. But अगर आप amphibia की बात करो, frog की बात करो, they show positive pressure breathing. Do you know why? They increases, उनके पास diaphragm नहीं है. Because diaphragm is a mammalian characteristic feature. तो मैंने negative and positive pressure breathing का भी explain किया था Need Voyage channel और special class में भी किया हुआ है. So you can watch those videos. ठीक है? Right. So yes, with respect to atmospheric pressure. Similarly, expiration तभी होगा जब अंदर ज़्यादा है, बाहर कम होगा. Higher to lower बाहर जाएगा air. Takes place when the intrapulmonary pressure is higher than the atmospheric pressure. So we need to see कि कौन कौन से muscles इसमें help कर रही है. So let me write it for you here. So the muscles that help in respiration, let me write it here. Muscles helping in breathing are of following types. There are usually three types of muscles. Number one is obviously your diaphragm. Number one is diaphragm. Number two is your intercostal muscles, ठीक है, जो कि दो तरह की होती है. दे आर अगेन ऑफ टू डिफरेंट टाइप्स. वन इज योर एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल ICM एंड द अदर वन इज इंटरनल इंटरकोस्टल मसल. इंटरनल इंटरकोस्टल मसल एक्सटर्नल कहाँ पे प्रेजेंट है, लेट्स इमेजिन दैट दीज आर, वेट जस्ट अ सेकेंड, लेट्स इमेजिन दैट दीज आर योर रिब केजेस, है ना. ये आपकी रिब केज है, रिब्स है, 1, 2, 3, 4 इस तरह से रिब्स है. अब आपका जो एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल दैट इज प्रेजेंट हियर, है ना, ये बाहर की तरफ, ये क्या कर रहा है, आपके रिब केज को बाहर की तरफ खींच रहा है जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा. सो इट इज गोइंग टू इंक्रीज, इट इज गोइंग टू पुल योर रिब केज आउटवर्ड एंड अपवर्ड. बट जो इंटरनल है दैट इज गोइंग टू पुल द रिब केज डाउनवर्ड एंड इनवर्ड. इंटरकोस्टल मसल अंदर की तरफ है, दे आर गोइंग टू पुल इट. एक्चुअली इसके बहुत सारे मैकेनिज्म है, वी ऑल्सो स्टडी दैट इन हायर एजुकेशन जब हम करते हैं, और वैसे मैंने डिटेल स्टडी करा दिया है, डोंट वरी. ओके, एंड द लास्ट मसल इज योर, सॉरी एक मिनट, जस्ट अ सेकेंड, द लास्ट मसल इज योर एबडोमिनल मसल. ठीक है, एबडो
mineral muscle. करेक्ट. सो दीज आर द थ्री मसल्स दैट आर हेल्पिंग. सो अब हम देखेंगे ये तीन मसल कैसे काम कर रही है ड्यूरिंग योर इनहेलेशन, है ना, जब आप इनहेलेशन कर रहे हो नॉर्मल. ठीक है, ये मैं नॉर्मल इनहेलेशन एंड एक्सहेलेशन की बात करूंगी. ठीक है, जस्ट अ सेकेंड, एक टेब्यूलर फॉर्म में लिख के देती हूँ ताकि ये आपको PDF के फॉर्म में भी मिल जाए. ठीक है, सो वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट नॉर्मल इनहेलेशन एंड एक्सहेलेशन. दोनों ही नॉर्मल कर रहे हैं हम. लेट्स सी हियर कि कैसे ये दोनों मसल हेल्प करेगी. जस्ट अ सेकेंड, ओके, यहां पे हम मसल्स देखेंगे, ब्रीदिंग मसल्स. ब्रीदिंग मसल्स, नंबर वन ब्रीदिंग मसल हम यहां पे देखेंगे डायाफ्राम का क्या काम है. डायाफ्राम का क्या काम होगा तो देखते हैं. जब आप ब्रीदिंग इन कर रहे हो, व्हेन यू आर इनहेलिंग, व्हाट वुड बी योर जॉब टू डू, यू आर सपोज टू कॉन्ट्रैक्ट द डायाफ्राम. तो जब आपका डायाफ्राम रिलैक्स स्टेट में था, उसके पास ज्यादा जगह थी, तो वो कर्व्ड था, वो डोम शेप था. अब आपने कॉन्ट्रैक्ट किया तो मसल लेंथ छोटा हुआ, उसके पास इतनी सरफेस एरिया रहेगी कि वो डोम शेप हो पाए नहीं, वो स्ट्रेट हो जाएगा क्योंकि छोटा हो चुका है उसका साइज. सो इट इज गोइंग टू गेट स्ट्रेटन और फ्लैटन. सो व्हाट आर यू गोइंग टू डू, आपका एम क्या है इनहेलेशन के वक्त, व्हाट इज योर एम ड्यूरिंग इनहेलेशन, टू इंक्रीज द थोरासिक कैविटी, राइट, टू इंक्रीज द थोरासिक वॉल्यूम, थोरासिक वॉल्यूम, राइट. तो आप क्या करोगे, डायफ्राम को क्या करोगे, कॉन्ट्रैक्ट करोगे. सो डायफ्राम इज गोइंग टू कॉन्ट्रैक्ट एंड गेट फ्लैटेंड, है ना, गेट फ्लैटेंड. बट एक्सपिरेशन या एक्सहेलेशन के वक्त व्हाट इज योर एम, टू डिक्रीज द थोरासिक वॉल्यूम, राइट, टू डिक्रीज द थोरासिक वॉल्यूम, करेक्ट. तो आपने अगर थोरासिक वॉल्यूम कम करना है तो आपको करना क्या है, यू जस्ट हैव टू रिलैक्स इट. बट एक्सहेलेशन वाला पार्ट हम बाद में देखेंगे, पहले इनहेलेशन का सारा देख लेते हैं. ठीक है, इनहेलेशन में नंबर टू जो आप यूज करोगे दैट इज योर इंटरकोस्टल मसल. कौन सा इंटरकोस्टल मसल आप यूज करोगे, व्हाट इज योर एम, लुक एट द रेड कलर थिंग दैट आई हैव रिटन, व्हाट इज योर एम, टू इंक्रीज द थोरासिक वॉल्यूम. उसके लिए आप क्या करोगे, आप अपने एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल को कॉन्ट्रैक्ट कराओगे ताकि आपकी रिब केज इज पुल्ड आउटवर्ड एंड अपवर्ड, राइट. सो यू आर गोइंग टू कॉन्ट्रैक्ट व्हाट, कॉन्ट्रैक्ट एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल. ठीक है, एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल टू पुल द रिब्स आउटवर्ड एंड अपवर्ड, राइट. अब इस दौरान व्हाट इज द फंक्शन ऑफ योर इंटरनल इंटरकोस्टल मसल. एक्सटर्नल को तो मैंने कॉन्ट्रैक्ट कराया, इंटरनल इंटरकोस्टल मसल क्या कर रहा है, रिलैक्स कर रहा है. अगर हमने दोनों को कॉन्ट्रैक्ट कराया तो रिब केज टूट के फट जाएगा भाई. ठीक है, दोनों मिलके खींच रहे हैं, ऐसा नहीं हो सकता, एक को रिलैक्स करना पड़ेगा और वी हैव टू लेट अनदर वन कॉन्ट्रैक्ट. ठीक है, ओके. अब तीसरा जो मसल हम यूज करते हैं दैट इज नथिंग बट एब्डोमिनल मसल. अब एब्डोमिनल मसल का काम क्या है, इसको रिलैक्स करना पड़ेगा क्योंकि आपने ऑलरेडी ये आपका सपोज दिस वाज नथिंग बट योर वेट, दिस वाज योर थोरासिक कैविटी, राइट, दिस वाज योर थोरासिक कैविटी. यहाँ पे आपकी एब्डोमिनल कंटेंट प्रेजेंट थी, आपका स्टमक, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, लिवर, पैनक्रियास एक्सेट्रा. तो जब आपने अपने डायफ्राम को कॉन्ट्रैक्ट करवाया तो डायफ्राम ने आपके एब्डोमिन को पुश किया, एब्डोमिनल कंटेंट को पुश किया. अब एब्डोमिनल मसल जिद मान के बैठी है, इट इज स्टबर्न एंड इट डजंट वांट टू रिलैक्स, वो कॉन्ट्रैक्टेड है, वो आपके डायफ्राम को कॉन्ट्रैक्ट करने ही नहीं दे रही है. तो डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट करने की कोशिश कर रहा है बट योर एब्डोमिनल मसल इज कॉन्ट्रैक्टेड स्टेट. तो वो एब्डोमिनल मसल को पुश कर पाएगा, एब्डोमिनल कंटेंट को पुश कर पाएगा, नहीं, दोनों मिलकर कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, आपका पेट ही फट जाएगा, बर्स्ट आउट हो जाएगा. So abdominal muscle has to relax so that the diaphragm can pull it, push it down, right? Okay. So यहाँ पे आपकी जो abdominal muscle है वो क्या कर रही है, relax कर रही है, correct? अब आपने क्या किया था, what you have done here, this was the scenario. Wait, just a second, यहाँ पे लिख देती हूँ. ठीक है, ये आपकी scenario है, this was normal, ये normal case था, आपने inhalation किया है, so you आपने इस तरह से डायफ्राम को कॉन्ट्रैक्ट करवाया.
करेक्ट, आपने इस तरह से डायफ्राम को कॉन्ट्रैक्ट करवाया, जस्ट अ सेकेंड, हाँ जी। और आपने और क्या किया, आपने एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल को भी कॉन्ट्रैक्ट करवाया है ना, ताकि आपका थोरासिक वॉल्यूम शुड इंक्रीज हियर, राइट। सो आपकी थोरासिक वॉल्यूम भी इंक्रीज हो चुकी है यहाँ, करेक्ट, ओके। अब आपको एक्सहेल करना है, नॉर्मली एक्सहेल करना है। सो जिसको जिसको आपने कॉन्ट्रैक्ट करवाया था उनको रिलैक्स कर दो, करेक्ट, उनको रिलैक्स कर दो। सो डायफ्राम रिलैक्स हो चुका है, इट विल कम बैक टू द ओरिजिनल स्टेट। इंटरकोस्टल मसल रिलैक्स हो चुका है, इट विल कम बैक टू द ओरिजिनल स्टेट, है ना। सो यू जस्ट हैव टू रिलैक्स देम, यू हैव टू रिलैक्स ऑल द मसल दैट यू हैव कॉन्ट्रैक्टेड। डायफ्राम को रिलैक्स कर दो, एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल को रिलैक्स कर दो, इंटरनल तो रिलैक्स था ही और एब्डोमिनल भी रिलैक्स था। तो एक्सहेलेशन में सारे के सारे मसल आपके रिलैक्स्ड है। कौन से एक्सहेलेशन में, नॉर्मल एक्सहेलेशन में, मैं फोर्सफुल की बात नहीं कर रही हूँ। सिंस यू आर रिलैक्सिंग ऑल द मसल्स हियर, कॉन्ट्रैक्शन के लिए एटीपी की जरूरत होती है, रिलैक्सेशन के लिए जरूरत है एटीपी की, नहीं। सो दिस इज अ पैसिव प्रोसेस, ये आपकी एक पैसिव प्रोसेस है, कौन, नॉर्मल एक्सहेलेशन। बट योर नॉर्मल इनहेलेशन इज ऑब्वियसली एक्टिव, व्हाई इट इज एक्टिव, बिकॉज यू आर कॉन्ट्रैक्टिंग मसल ना, यू नीड एटीपी फॉर दैट, गॉट इट, ओके, राइट। सो यस, दिस इज नथिंग बट योर एक्टिव प्रोसेस हियर एंड दैट इज नथिंग बट योर पैसिव प्रोसेस, नॉर्मल एक्सहेलेशन। अब हम बात करेंगे योर फोर्सफुल एक्सहेलेशन, चलो फोर्सफुल एक्सहेलेशन की बात करते हैं, लेट्स सी हियर। यहाँ पे मैं फोर्सफुल लिखती हूँ, फोर्सफुल एक्सहेलेशन एंड इनहेलेशन दोनों ही, ठीक है, दोनों टेबल आपको मिल जाएगा, इनहेलेशन एंड एक्सहेलेशन, पीडीएफ के फॉर्म में आई गिव यू दिस, ठीक है, राइट। सो लेट मी, ये फोर्सफुल है एंड यस, लेट मी जस्ट फॉर्म मेक द टेबल फॉर यू ऑल, ओके। यहाँ पे हम ब्रीदिंग मसल्स के बारे में लिखेंगे, जैसे हमने नॉर्मल में लिखा था, ब्रीदिंग मसल्स, करेक्ट, ब्रीदिंग मसल, इनहेलेशन एक्सहेलेशन, ओके। फर्स्ट ब्रीदिंग मसल हियर इज नथिंग बट अगेन डायफ्राम। तो आप जब नॉर्मल इनहेलेशन कर रहे थे तभी आप डायफ्राम को कॉन्ट्रैक्ट करवा रहे थे, अब आप फोर्सफुली इनहेल कर रहे हो। फोर्सफुल इनहेलेशन का मतलब क्या है, ब्रीदिंग डेप्थ को आप इंक्रीज कर रहे हो। पहले आप छोटा सा थोड़ा सा ब्रीद इन कर रहे थे, राइट, अब यू आर इंक्रीजिंग द डेप्थ ऑफ ब्रीदिंग इन इनहेलेशन, सो यू आर गोइंग टू डू व्हाट, फुल्ली कॉन्ट्रैक्शन या फुल्ली कॉन्ट्रैक्टेड स्टेट शो होगा। पहले फ्लैटेंड था और फ्लैटेंड हो जाएगा, राइट, फुल्ली कॉन्ट्रैक्टेड योर डायफ्राम, राइट। और आप क्या करोगे, आपकी इंटरनल कोस्टल मसल कौन सी काम आएगी, वही एक्सटर्नल, फुल कॉन्ट्रैक्शन, अगेन फुल्ली कॉन्ट्रैक्टेड, कॉन्ट्रैक्टेड एक्सटर्नल इंटरकोस्टल, इंटरकोस्टल मसल, करेक्ट, ओके, राइट। थर्ड आपका क्या था, एब्डोमिनल मसल, बट एब्डोमिनल मसल तो आपका रिलैक्स ही था क्योंकि हम ऑलरेडी डायफ्राम को कॉन्ट्रैक्ट करवा रहे हैं, हम एब्डोमिनल मसल को कॉन्ट्रैक्ट नहीं करवा सकते हैं, राइट, बिकॉज एज आई सेड इट विल बर्स्ट आउट, राइट, इट विल टियर योर मसल, वी डोंट वॉन्ट दैट टू हैपन, दैट्स अ बॉडीज नेचुरल डिफेंस मैकेनिज्म, सो दे आर गोइंग टू रिलैक्स हियर। अब एक्सहेलेशन में आपने क्या करना है, लेट्स सी हियर, आपने क्या किया था एक्सहेलेशन में, लेट मी जस्ट ड्रॉ इट हियर, दिस इज व्हाट यू हैव डन इन नॉर्मल केस, ठीक है, नॉर्मल सिनेरियो एंड फोर्सफुल सिनेरियो, है ना, डायग्राम से ना हम बेटर तरीके से समझते हैं। नॉर्मल में आपने क्या किया था, नॉर्मल में आपने बस थोड़ा सा ही थोरासिक वॉल्यूम को इंक्रीज करवाया था, दिस वॉज नॉर्मल सिनेरियो। फोर्सफुल में आपने क्या किया है, वॉट यू हैव डन इन द फोर्सफुल हियर, जस्ट सेकेंड, ये नॉर्मल था, ठीक है, नॉर्मल थोरासिक वॉल्यूम था, आपने फोर्सफुली थोड़ा एक्स्ट्रा कॉन्ट्रैक्शन करवाया है, थोड़ा एक्स्ट्रा कॉन्ट्रैक्शन करवाया है, सो थोरासिक वॉल्यूम थोड़ा ज्यादा इंक्रीज हो गया है। अब नॉर्मल ब्रीदिंग आउट आप कैसे कर रहे थे, रिलैक्स करके, इसको रिलैक्स करके आप बस इतना दूर तक ही ला सकते हो, रिलैक्स करके इतने पोजीशन तक ला सकते हो, आप ओरिजिनल पोजीशन तक नहीं ला सकते। तो ओरिजिनल पोजीशन तक जाने के लिए आपको थोड़ा एक्स्ट्रा एफर्ट लगाना पड़ेगा, है ना, एक्स्ट्रा एफर्ट लगाना पड़ेगा। नॉर्मल ब्रीदिंग में आप क्या कर रहे थे, बट रिलैक्स कर रहे थे, रिलैक्स करने से थोड़ा सा इतना वापस आ रहा था, पूरा वापस आ रहा था, बट फोर्सफुल में आपका पूरा वापस नहीं आएगा, यू हैव टू पुट सम एफर्ट। क्या एफर्ट यूज करोगे आप इसमें, व्हाट एफर्ट आर गोइंग टू पुट, यू नो, पुट हियर,
पहले डायफ्राम को तो आप रिलैक्स कर दो, ठीक है, रिलैक्स कर दो. नाउ यू आर गोइंग टू कॉन्ट्रैक्ट इंटरनल इंटरकोस्टल मसल. अब तक इंटरनल का कोई काम ही नहीं था, इंटरनल इंटरकोस्टल मसल को आप कॉन्ट्रैक्ट करवाओगे. एंड ऑल्सो यू आर गोइंग टू कॉन्ट्रैक्ट द एब्डोमिनल मसल एज वेल. तो फोर्सफुल में आप यहाँ देखो, आप यहाँ भी कॉन्ट्रैक्शन करा रहे हो, मतलब ये एक्टिव प्रोसेस तो था ही पहले से, अभी भी ये एक्टिव ही रहेगा एक्स्ट्रा फोर्स वाला. यहाँ भी आप कॉन्ट्रैक्ट करा रहे हो तो ये भी आपकी एक्टिव प्रोसेस होगी, राइट. दिस इज ऑल्सो एक्टिव प्रोसेस. दैट्स वाई वी से फोर्सफुल एक्सहेलेशन इज एन एक्टिव प्रोसेस बट योर नॉर्मल एक्सहेलेशन इज अ पैसिव प्रोसेस. गॉट इट. यही चीज लिखी हुई है हमारे एनसीईआरटी में, एक बार हम पढ़ लेंगे एनसीईआरटी को. जो भी मैंने एक्सप्लेन किया वी आर गोइंग टू स्टडी इट वंस अगेन ताकि डबल पढ़ाई हो जाए. द डायफ्राम एंड अ स्पेशलाइज सेट ऑफ मसल कॉल्ड एज एक्सटर्नल एंड इंटरनल इंटरकोस्टल मसल बिटवीन द रिब्स हेल्प इन जनरेशन ऑफ सच ग्रेडियंट्स. वॉट ग्रेडियंट? प्रेशर ग्रेडियंट, राइट. आई एक्सप्लेन द सेम. इंस्पिरेशन इज इनिशिएटेड बाई कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डायफ्राम विच इंक्रीजेस द वॉल्यूम ऑफ थोरासिक चेम्बर इन द एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस. डायफ्राम कहाँ है? नीचे है, है ना. ये आपकी थोरासिक वॉल्यूम इन थोरासिक कैविटी है. अब आपने जब डायफ्राम को कॉन्ट्रैक्ट किया तो ऐसे बढ़ा एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस पे, और जब आप रिब केज को यू नो आउटवर्ड एंड अपवर्ड इन्फ्लेट करते हो तो कैसे होगा? वेंट्रोलैटरल एक्सिस या वेंट्रोडोर्सल एक्सिस, ये आपकी एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस है, करेक्ट. द कॉन्ट्रैक्शन ऑफ एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल लिफ्ट्स अप द रिब्स, है ना, लिफ्ट्स अप द रिब्स एंड स्टर्नम कॉजिंग द थोरा इंक्रीज इन द वॉल्यूम ऑफ थोरासिक चेंबर इन डोर्सो वेंट्रल एक्सिस. आई टोल्ड यू ये आपकी एंटेरियो पोस्टेरियर एक्सिस है और ये आपका डोर्सो वेंट्रल एक्सिस होगा. आगे से पीछे इस तरह से बढ़ेगा जब आप स्टर्नम और रिबकेज को इन्फ्लेट कर रहे हो. गॉट इट? ओके. नाउ द No, Vivacious, absolutely wrong you are. Who told you passive is secondary? Never. Passive is just diffusion. You are not utilizing any energy. Active could be primary, could be secondary. Primary is when you are utilizing only ATP and secondary when you are using Na+, sodium ions. Okay. The overall increase in the thoracic volume causes a similar increase in the pulmonary volume. आई टोल्ड यू जैसे आपकी थोरासिक वॉल्यूम बढ़ेगी पल्मोनरी वॉल्यूम भी बढ़ेगा. वो रिलेटेड है, वो घटेगा तो पल्मोनरी वॉल्यूम भी घटेगा. एंड इंक्रीज इन द पल्मोनरी वॉल्यूम डिक्रीजेस द इंट्रा पल्मोनरी प्रेशर. आपके पल्म इसके अंदर जो प्रेशर है वो कम हो जाएगा क्योंकि अगर वॉल्यूम इंक्रीज होता है तो प्रेशर डिक्रीज होता है. दे आर इनवर्सली प्रोपोर्शनल. वी लर्न दैट जितना वॉल्यूम बढ़ेगा प्रेशर डिक्रीज होगा. हवा ऊपर से नीचे आएगी, हायर पार्शियल प्रेशर टू लोअर पार्शियल प्रेशर. गॉट इट? Right? So, intra-permanent pressure to less than the atmospheric pressure which forces the air from outside to move into the lungs. I told you. See, we are reading out the same that I explained you. That is inspiration. Relaxation of the diaphragm and intercostal muscle returns the diaphragm and sternum to their original or normal position. I told you the same. And reduces the thoracic volume, thereby the pulmonary volume. Wo aapki same hai, related hai. This leads to an increase in intrapulmonary pressure. क्योंकि आपने वॉल्यूम को कम कर दिया है, प्रेशर इंक्रीज हो जाएगा. अब अंदर प्रेशर ज्यादा है, बाहर कम है, तो हवा अंदर से बाहर जाएगी. हायर प्रेशर टू लोअर प्रेशर, मतलब क्या किया आपने? एक्सेलेशन, एक्सपिरेशन, करेक्ट. वी हैव द एबिलिटी टू इंक्रीज द स्ट्रेंथ ऑफ इंस्पिरेशन. ये तो आपका नॉर्मल था, अब आप इसके स्ट्रेंथ को इंक्रीज कर सकते हो फोर्सफुली. फोर्सफुल इनहेलेशन, फोर्सफुल एक्सेलेशन, राइट, विथ द हेल्प ऑफ एब्डोमिनल मसल. देखो आप जब नॉर्मल एक्सेलेशन कर रहे थे ना, अपने एब्डोमिनल मसल को यूज ही नहीं किया नॉर्मल ब्रीदिंग में. ये भी इस टाइम भी रिलैक्स कर रहा है, इस टाइम भी रिलैक्स कर रहा है. लेकिन एब्डोमिनल मसल कब यूटिलाइज किया मैंने? जब मैं फोर्सफुल ब्रीदिंग कर रही थी. ये देखो यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट कराया था मैंने एब्डोमिनल मसल को. सो एब्डोमिनल मसल आपके फोर्सफुल ब्रीदिंग में ही काम आता है, नॉर्मल में बिल्कुल नहीं. On an average, a healthy human breathes 12 to 16 times per minute. शुरुआत में ही लिख दिया था. Adult 12 to 16 times per minute और आपकी infant 24 to 30 times per minute, right? The volume of air involved in breathing movement can be estimated by using a spirometer. Spirometer का मैंने एक डायग्राम बना के आपको समझाया था कि किस तरह से वो आपके lung volume या pulmonary volume and capacity को measure कर सकता है, which helps in clinical assessment of the pulmonary function. राइट, कैसे कर सकते हैं? फॉर दैट वी नीड टू स्टडी नथिंग बट दी रेस्पिरेटरी वॉल्यूम्स एंड दी कैपेसिटीज. वेरी वेरी इजी. लेट्स सी रेस्पिरेटरी वॉल्यूम्स एंड कैपेसिटीज आप कैसे मेजर कर सकते हो.
नंबर वन, आई एम गोइंग टू ड्रॉ अ चार्ट फॉर यू ऑल हियर. मैं यहाँ पे एक ग्राफ बनाऊंगी जिसमें हम पल्मोनरी वॉल्यूम एंड कैपेसिटीज को एक्सप्लेन कर दूंगी. सबसे पहले लेट मी ड्रॉ दिस हियर, जस्ट गिव मी अ मोमेंट गाइस, एक मिनट. स्ट्रेट लाइन बनाना बहुत मुश्किल हो जाता है. एनीवे आई ट्राई माई बेस्ट. ओके, सो हियर आई एम ड्रॉइंग अ ग्राफ. Now volumes, respiratory volumes, आपका the amount of air that you are breathing in or breathing out or the amount of air that is remaining in your lungs are the volumes. Capacities क्या होता है? When you add up two or more volume, जब आप दो या दो से ज़्यादा volume को add कर रहे हो, वो आपको capacity provide करता है, pulmonary capacity. Let's see here. Suppose you are inhaling and exhaling. ठीक है? Just give me a moment, guys. एक minute. नॉर्मल ब्रीदिंग कर रहे हो, लेट्स इमेजिन यू आर डूइंग नॉर्मल ब्रीदिंग हियर. ठीक है, नॉर्मल ब्रीदिंग. ओके, नॉर्मल ब्रीदिंग. सो नॉर्मल ब्रीदिंग में आप ब्रीद इन कर रहे हो 500 ml एंड ब्रीद आउट कर रहे हो 500 ml. ब्रीद इन कर रहे हो 500 ml, ब्रीद आउट कर रहे हो 500 ml. दिस इज कॉल्ड एज वॉट यू टी वी या टाइडल वॉल्यूम. इसको हम बोलते हैं टाइडल वॉल्यूम, विच इज अराउंड 500 ml. अब अचानक से वॉट यू डिड, यू ट्राई टू डू अ डीप ब्रीदिंग, डीप इनहेलेशन आपने किया, राइट? सो डीप इनहेलेशन में आपने ब्रीद इन किया 500, बट आपके बॉडी को चैन नहीं मिला, आपको और एक्स्ट्रा ब्रीद इन करना है, तो आपने क्या किया, थोड़ा एक्स्ट्रा वॉल्यूम, डीप इनहेलेशन. बट डीप इनहेलेशन आप सिर्फ 2500 to 3000 ही ml ले सकते हो, इससे ज्यादा नहीं. आप खुद देखो, यू आर ट्राइंग टू फोर्सफुली ब्रीद इन, इसके बाद और ब्रीद इन नहीं कर सकती. ये स्विच ऑफ पॉइंट है, ये हम कल पढ़ने वाले हैं अबाउट द न्यूरल रेगुलेशन. ठीक है, ये आपकी एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ एयर जो आपने ब्रीद इन किया है, दिस इज नथिंग बट कॉल्ड एज व्हाट, इसको हम क्या बोलते हैं, वी कॉल इट एज IRV, इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम. करेक्ट, नाउ व्हाट यू डिड, यू ट्राई टू एक्सहेल आउट, अ फोर्सफुल एक्सहेलेशन. आपने सोचा कि चलो फोर्सफुल एक्सहेलेशन करते हैं, तो फोर्सफुल एक्सहेलेशन आपने बस थोड़ा सा ही किया, ज्यादा नहीं कर पाया, है ना, आपने बस थोड़ा सा ही एक्सहेलेशन किया है फोर्सफुल. ठीक है, सो दिस मच अमाउंट ऑफ एयर यू आर एबल टू एक्सहेल आउट, इसको हम क्या बोलते हैं, वी कॉल दिस पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ एयर दैट यू हैव फोर्सफुली ब्रीथ आउट एज ERV, एक्सपिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम. कितना होता है, इट इज अराउंड 1000 to 1100 ml, नॉट मोर देन दैट. तो आपने ब्रीद इन किया था एक्स्ट्रा 3000 ml और आपने सिर्फ 1100 ml ही बाहर फेंके, तो बाकी भी कुछ अमाउंट ऑफ एयर बचा होगा, राइट? सो द अमाउंट ऑफ एयर दैट इज लेफ्ट हियर इज नथिंग बट अराउंड 1200 to 1300 ml. इसको हम बोलते हैं क्या, रेसिडुअल वॉल्यूम. ये आपका एयर है जो आपके लंग्स में बचा रहता है, ये लंग, ये पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ वॉल्यूम एयर में रहना चाहिए और एल्स यू, योर लंग्स विल कोलैप्स. तो ये एयर क्या करता है, लंग्स को पूरी तरह से कोलैप्स होने से रोकता है. इसी रेसिडुअल वॉल्यूम को चेक किया जाता है टू डिटरमाइन अगर कोई बच्चा पैदा होते मर गया है या पैदा होने से पहले ही वो मरा हुआ ही था, वो चेक करने के लिए वी चेक दिस रेसिडुअल वॉल्यूम, राइट? सो रेसिडुअल वॉल्यूम हमेशा आपके बॉडी में तभी आएगा व्हेन द बच्चा टेक्स द फर्स्ट ब्रीद, पहला सांस जब लेता है तभी रेसिडुअल वॉल्यूम आता है. पहले से लंग्स में रेसिडुअल वॉल्यूम नहीं होता पैदा होने से पहले से, क्योंकि वो ब्रीदिंग ही नहीं कर रहा था. द बेबी वॉज प्रेजेंट इन एन एमनियोटिक फ्लूइड, उसकी लंग्स नहीं काम कर रही थी. पैदा होने के बाद वो पहला सांस लेता है, दैट्स वाई द डॉक्टर मेक्स देम क्राई, सो दैट वो अर्ज, ब्रीदिंग अर्ज उनमें पैदा होना चाहिए. ऐसे ब्रीद करते हैं, लाइक द वे यू डू व्हेन यू आर रनिंग. Okay, perfect. Okay, so now these are all the volumes that we have. Now when you add up few volumes, you get capacities. Jaise ki, for example, when you add up your IRV plus TV, hai na, tidal volume plus inspiratory reserve volume, toh aapko kya milta hai? IRC, inspiratory reserve capacity, ya isko hum IC bhi bol sakte, inspiratory capacity. Aap khud hi calculate kar lo, 3000 plus 500 is your IC, right? When we add TV plus ERV, we get what? Your ERC, ya phir isko EC bhi bol sakte, expiratory reserve capacity ya expiratory capacity here, right? Okay, and yes, this is nothing but
Yes, what happened? Good wives active as entire process but passive with respect to alveoli since diffusion. Now you got a very absurd idea about this. I just told you there are two different mechanisms taking place here. When you talk about the exchange of the gases, obviously it has to be passive because it is simple diffusion. But when you talk about the mechanism of breathing, they could be active or they could be passive both. I explained how normal breathing is, normal inhalation is active, normal exhalation is passive, but forceful exhalation and inhalation both are active. Again, please listen to the concept that I'm explaining you here. Do not close your eyes or close your ears. That is not going to help you. Let me tell you that. Anyway, okay. So suppose now you have breathed in forcefully. Aapne forceful breathing kiya hai. But you have exhaled normally. To kitna air bacha? Itna air bacha aapke lungs mein. Aapne forceful inhalation kiya hai, but exhale out aapne normal kiya hai. So ERV plus RV bacha, that is called as FRC, functional residual capacity. These are the things that are explained here in your NCRT. Kyunki humne abhi dekh liya neat pointers, to kyun na hum ek bar NCRT ko bhi padh lete hain. Okay, tidal volume. Again guys, see good vibe, you don't have to be sorry or anything, as you all know this ki bahut shuruaat se main ye cheeze padha rahi hu. ठीक है, मे बी यू हैव ज्वाइंड माई क्लास रियली लेट और मे बी यू हैव कुडंट अंडरस्टैंड प्रीवियसली, है ना. तो आप एक बार सारी चीज़ें देखो. बेसिक को अगर आप स्ट्रॉन्ग करोगे ना, अपने आप आपका फाउंडेशन अगर स्ट्रांग है ना, तो बिल्डिंग बहुत अच्छी बनती है स्ट्रांग, है ना. तो अगर हमने नीचे का फर्स्ट फ्लोर ही बहुत लूज बनाया है कि अरे यार क्या फ़र्क पड़ता है, हम सेकेंड थर्ड फ्लोर अच्छे से बनाएंगे, आपका घर धस जाएगा. राइट, तो फाउंडेशन को स्ट्रॉन्ग करो. अगेन, टू मेक योर फाउंडेशन स्ट्रॉन्गर यू हैव टू फाइंड अ वेरी गुड गाइड, है ना. यू हैव टू फाइंड अ वेरी गुड गाइड हु इज एक्सप्लेनिंग यू द थिंग्स वेल, हु इज मेकिंग योर कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर. दैट इज गोइंग टू हेल्प यू आउट फॉर लॉन्ग रन. आप रट्टा मार के नहीं पास कर सकते हो नीट. इट इज नॉट पॉसिबल बिकॉज इट इज नॉट अ सब्जेक्टिव एग्जामिनेशन, इट इज एन ऑब्जेक्टिव एग्जामिनेशन. नीट, AFMC, एम्स, KVPY, these examinations exist to check your presence of mind, not to check how much you have crammed up. Trust me. Okay? Anyway, people who read and read the book and teach you are not going to help you because they themselves have zero idea. Well, how are they going to help you out? They need help. Do you understand? Anyway, tidal volume. Tidal volume क्या बोला था मैंने, the volume of air inspired and expired during a normal respiration. कितना होता है वो, that is around 500 ml, right? So total per minute आपने कितना लिया है, per minute is around 6000 to 8000 ml per air. As you all know, यहाँ पे जो मैंने बनाया है this particular diagram here, this is called as the total lung capacity. आपकी total lung capacity है, इतना amount of air आपका lung hold कर सकता है एक time पे. क्या क्या, IRV, TV, ERV एंड RV, करेक्ट. तो टोटल लंग कैपेसिटी अराउंड 6000 टू 8000 ml, राइट. और जब आप ये IRV, TV एंड ERV को ऐड करते हो, इसे हम बोलते हैं VC, वाइटल कैपेसिटी, मतलब इसमें से सिर्फ रेसिडुअल वॉल्यूम को हमने हटा दिया है. ओके, एनीवे लेट्स सी हियर. इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, बच्चों, एडिशनल वॉल्यूम ऑफ एयर अ पर्सन कैन इंस्पायर बाई फोर्सफुल इनहेलेशन, that is 2500 to 3000 ml. ERV, maximum amount of air a person can exhale out forcibly, forcefully. Average is 1000 to 1100 ml. I told you the same. Residual volume, the volume of air remaining in the lungs even after a forceful expiration. That is necessary, that increases your efficiency of breathing. It is around 1100 to 1200 ml. Right? By adding up all these volumes, you get capacities, right? Just say IRV. Inspiratory capacity is nothing but what? TV plus IRV. Expiratory capacity is TV plus ERV, right? Functional residual capacity is nothing but ERV plus RV. Vital capacity is ERV, TV plus IRV. And total lung capacity is RV, ERV, TV plus your RV here. Everything all total. Correct? Okay, ji. So this is nothing but, thank you so much. Thank you so much. Thank you, Viveshius. Thank you, Suchita. Thank you so much. Yeah, that is my main aim. When I joined this stream, I believe that the students are paying me to get, you know, taught. They are, I'm teaching them in turn of money. When I used to teach in offline, obviously. Here also,
That is my job, that is my duty to not say anything rubbish in the class. I don't want to waste your time. Even though this YouTube thing is a free class for you, but still your parents are paying for the internet bill, right? So I really respect you guys, I really respect your parents, and I don't want to, you know, waste those timing. That's why I never do rubbish talk, or and I never, you know, do, I don't know, I don't have words to express it. It's just beyond my institution, it's beyond my dignity. So I will never do that. I will never waste your time, guys, okay? Anyway, so these are all about your respiratory capacities and the respiratory volume. Now is the time for some DPPs. Let's discuss some DPPs, guys, from the topic that we have just studied. First question, pressure gradient between lungs and atmosphere is maintained by... कौन मेंटेन करता है आपके प्रेशर ग्रेडियंट को? जैसे कि मैंने बोला, बाहर 760 mmHg है, अंदर आपका 760 mmHg है, बट इस mmHg को और इस प्रेशर को इंक्रीज या डिक्रीज करने में किसका हाथ है? बाई इंक्रीजिंग द थोरैसिक वॉल्यूम और डिक्रीजिंग इट. सो डायाफ्राम वो काम कर रहा है, एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल वो काम कर रहा है, इंटरनल इंटरकोस्टल मसल भी वो काम कर रहा है. सो द आंसर इज गोइंग टू बी डी, राइट? ऑल ऑफ द फॉलोइंग, ऑल ऑफ दीज, राइट? सो डी बिल्कुल सही जवाब है. खुशी, गरिमा, वर्षा, विवेश, सुचिता एंड गुड वाइफ, खुशी पाठक, दामी एंड शैलजा. गुड जॉब गाइस. सेकंड क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग इज ट्रू फॉर डायफ्राम एक्सेप्ट, इसमें से कौन सा डायफ्राम? देखो अगेन ये क्वेश्चन, आई थिंक द थर्ड टाइम वी आर सॉल्विंग द सेम क्वेश्चन. रीड इट एंड आंसर, अच्छे से पढ़ो. मस्क्यूलर स्ट्रक्चर है, बिल्कुल, इट इज मेड अप ऑफ फ्रीनिक मसल, एज आई टोल्ड यू, डायफ्राम है ना, ये सही है. आपको एक्सेप्ट बोलना पूछा है, मतलब कौन सा गलत है. Found in all vertebrates? नहीं, vertebrates में तो fishes भी आ जाती है, amphibia भी आ जाती है, reptiles आ जाता है, aves आ जाता है, mammals आ जाता है. इनमें से सिर्फ mammals में ही ये पाया जाता है, सब में नहीं, तो ये तो गलत हो गया. तो B हो गया ना आंसर. It helps in breathing? Absolutely it helps in breathing. Urine elimination? Yes. जब आप urinate कर रहे हो, you put a pressure, right, on your urinary bladder. वो प्रेशर आप कैसे करते हो? डायफ्राम को प्रेस करोगे ना. डायफ्राम प्रेस होगा तो एब्डोमिन प्रेस होगा, यूरिनरी ब्लैडर पे प्रेशर आएगा, यू आर गोइंग टू यूरिनेट. चाइल्ड बर्थ में भी, टू एक्सपेल आउट द चाइल्ड, यू वी शो डायफ्राम कॉन्ट्रैक्शन. इट इज अ डोम शेप इन नॉर्मल कंडीशन? एब्सोल्युटली नॉर्मल कंडीशन में डोम शेप. और फोर्सफुल जब आप ब्रीद इन कर रहे हो, एक्सपिरेशन के वक्त ये क्या हो जाएगा? स्ट्रेटन. बिल्कुल सही है. तो बी इज गोइंग टू बी द करेक्ट आंसर. बिल्कुल सही जवाब दिया है खुशी ने, सुचिता ने, वर्षा, गरिमा ने भी बिल्कुल सही जवाब दिया है. मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन नाउ. क्वेश्चन नंबर 3, विच ऑफ द फॉलोइंग इज द पार्ट ऑफ थोरैसिक चेंबर, इसमें से कौन सा थोरैसिक चेंबर का पार्ट है? ऑल ऑफ देम. हमने क्या पढ़ा था? पीछे से वर्टिब्रल कॉलम है, सामने से स्टर्नम है, और लैटरली क्या प्रेजेंट है आपकी? रिब केजेस प्रेजेंट है, राइट? और नीचे क्या प्रेजेंट है? डायफ्राम प्रेजेंट है. सो ऑल ऑफ दीज अगेन इज गोइंग टू बी द राइट आंसर, है ना? रिब लैटरली, वर्टिब्रल कॉलम डॉर्सली, डायफ्राम पोस्टीरियरली, स्टर्नम वेंट्रली. सो डी इज अगेन गोइंग टू बी द राइट आंसर. गरिमा, खुशी, सुचिता, शैलजा, वर्षा, साइम एंड विवेशियस हैव आंसर्ड करेक्टली. नेक्स्ट क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन. In human beings, oblique fissure are associated with, just give me a moment, huh? Anyway, I think my body is quite dehydrated. I have no idea why I drink almost around 4 bottles of water every day. Trust me, pata nahi kyun meri body tab bhi dehydrated rehti hai. I think pichle 5 सालों से आई एम फॉलोइंग दिस रूटीन. आई एम सो सॉरी फॉर डिस्टर्बिंग यू और यू नो सेइंग ऑल दिस थिंग इन बिटवीन, बट आई थिंक दिस गोइंग टू हेल्प यू टू टेक केयर ऑफ योर बॉडी. आई हैव बीन ड्रिंकिंग 4 बॉटल्स ऑफ वाटर एंड एवरी बॉटल इज ऑलमोस्ट अराउंड 1 liter, राइट? सो आई एम ड्रिंकिंग 4 liters ऑफ वाटर एवरी डे सिंस द पास्ट 4 or 5 years, एंड इट हैज़ हेल्प मी अ लॉट. Obviously, आपके बॉडी फंक्शनिंग के लिए इंटरनली एवरीथिंग इट दैट वेरी वेरी हेल्प. सो ड्रिंक गैलन्स एंड गैलन्स ऑफ वाटर, दैट इज गोइंग टू हेल्प यू आउट. एनीवे, मूविंग ऑन. ऑब्लिक फिशर्स किसमें मिलता है? दोनों में मिलता है. राइट लंग में भी दिखेगा, लेफ्ट लंग में भी दिखेगा. हॉरिजॉन्टल फिशर सिर्फ राइट लंग में दिखता है. सो 3 इज गोइंग टू बी द राइट आंसर हियर. सो थर्ड ऑप्शन इज रियली रियली गुड. एंड यस, व्हेन यू ड्रिंक लॉट्स ऑफ वाटर, यू डोंट हैव टाइम टू यू नो बी सैड और डिप्रेस, बिकॉज हाफ ऑफ द टाइम यू विल बी स्पेंडिंग टू गो टू द बाथरूम ओनली. एनीवे, फिफ्थ क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग इज एंटायरली, सॉरी दैट्स अ जोक आई सॉ ऑन इंस्टाग्राम. एनीवे,
Which of the following is entirely made of cartilages? We all know that larynx made up of 9 cartilages, I told you. है ना, बाकी सब में आपको एपिथेलियल टिश्यू दिखेगा, राइट? बाकी सब में आपको एपिथेलियल टिश्यू भी दिखेगा, जैसे ट्रैकिया में आपको स्यूडोस्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम दिखता है एंड सीलिएटेड स्यूडोस्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम दिखता है, राइट? ओके, सो यस, बी इज गोइंग टू बी द करेक्ट आंसर. बिल्कुल सही जवाब दिया है गरिमा ने. मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन नाउ, सिक्स्थ क्वेश्चन. कॉन्ट्रैक्शन ऑफ डायफ्राम क्या करता है? ये आपका बॉडी, दिस वॉज योर थोरासिक कैविटी, दिस वॉज योर डायफ्राम. नाउ यू हैव कॉन्ट्रैक्टेड द डायफ्राम. तो कौन से एक्सिस पे आपने थोरासिक कैविटी को इंक्रीज किया है? एंटेरियो पोस्टेरियर एक्सिस. आई होप यू नो दैट, यू गाइज आर फ्यूचर डॉक्टर, प्लीज रिमेंबर ऑल दीज थिंग्स. एंटेरियर, योर पैर इज पोस्टेरियर, वेंट्रल एंड डॉर्सल सैजिटल सेक्शन के बारे में समझो, क्योंकि जब आप फिजियोलॉजी या एनाटॉमी पढ़ने जाओगे ना, आपके सामने एक कैडावर पड़ा होगा. कैडावर इज लाश, मरा हुआ बंदा जिसको आपको डाइसेक्ट करना है. आपका टीचर आपको बोलेगा कि आप सैजिटल सेक्शन पोस्टीरियर लैटरल एक्सिस से कट करो. आपको पता ही नहीं पोस्टीरियर लैटरल एक्सिस क्या है, तो आप कैसे कट करोगे? ठीक है, तो ये सारी चीजें पता होनी चाहिए. सो इट इज इंक्रीजिंग द वॉल्यूम ऑफ द थोरासिक चेंबर इन एंटेरियो पोस्टीरियर एक्सिस. गॉट इट? तो सिक्स्थ का ए इज एब्सोल्युटली राइट. गुड वाइब्स करीमा, वर्षा, खुशी, सुचिता. सेवेंथ क्वेश्चन. प्रीमैच्योर इन्फेंट्स मे डेवलप रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस, राइट? प्रीमैच्योर बेबीज, मैंने बोला था, कैन लैंड अप इन रेस्पिरेटरी फेलियर, समटाइम्स नीडिंग एन इंटेंसिव केयर. इंक्यूबेटर्स में रखते हैं, आईसीयू में रखते हैं, जिसमें भी ड्यू टू व्हाट, मैंने बोला था, इनएडिक्वेट प्रोडक्शन ऑफ द सर्फेक्टेंट. व्हिच सर्फेक्टेंट वी आर टॉकिंग अबाउट हियर? लेसाइथिन. करेक्ट, सो थर्ड इज गोइंग टू बी द करेक्ट आंसर. गुड जॉब सुचिता, वर्षा एंड वर्षा, बिल्कुल सही जवाब. ट्रैकिया डिवाइड्स इंटू अ राइट एंड अ लेफ्ट प्राइमरी ब्रोंकाई एट द लेवल ऑफ, कहाँ पे? फिफ्थ थोरासिक वर्टीब्रे में. उसको हम लोग क्या बोलते हैं? वी कॉल इट एज कैरिना, दैट बाइफर्केशन पॉइंट. थर्ड इज द राइट आंसर. गुड जॉब. सेकेंड क्वेश्चन, नाइन्थ क्वेश्चन, लेट्स सी इसका जवाब क्या होगा. ओके, सो हमें फाइंड आउट करना है टीवी, आईआरवी, ईआरवी, आरवी और वाइटल कैपेसिटी क्या है. सो टीवी कौन सा है? दिस इज टीवी, राइट? दिस इज टीवी, दैट इज बी. तो एक ही में आपको बी दिख रहा है, यही आंसर होगा, बट एक बार फिर भी सारे देख लेंगे. आईआरवी कौन सा है? दिस इज आईआरवी, राइट? आईआरवी, तो वो आपका ए है. ईआरवी इज सी, दिस इज ईआरवी. आरवी कौन सा है? ये है आरवी डी. एंड ई क्या है? ई इज योर वाइटल कैपेसिटी, क्योंकि आरवी को हमने इसमें से एक्सक्लूड किया हुआ है. सो थर्ड इज गोइंग टू बी द राइट आंसर. नाइन्थ का सी, बिल्कुल सही जवाब दिया है आप सब लोगों ने. गुड जॉब गाइज. मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. यस, नाइन्थ का सी है. वर्षा, शैलजा, गरिमा, सुचिता, विवेशियस. टेंथ क्वेश्चन. द पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन इज इक्वल टू, ओके, पार्शियल प्रेशर के बारे में हमने पढ़ा नहीं है, हम कल पढ़ने वाले हैं. आई टेल यू फिर भी अभी यहाँ पे. एटमोसफेयर में कितना होता है पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन? इज 159 mmHg. एल्वियोलाई में कितना होता है? 104. तो ये तो इक्वल नहीं हुआ. एल्वियोलाई में 104, ऑक्सीडेटेड ब्लड में 95, ये भी इक्वल नहीं है. एल्वियोलाई में 104, डीऑक्सीडेटेड में 40, ये भी इक्वल नहीं है. डीऑक्सीडेटेड में 40 एंड ब्लड टिश्यूज में भी आपको 40, तो ये इक्वल हो गया, दोनों में 40 mmHg है. सो फोर्थ वुड बी द राइट आंसर. डोंट वरी इफ यू डोंट नो द आंसर, टुमारो वी आर गोइंग टू स्टडी द पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन एंड मूवमेंट ऑफ गैसेस. ठीक है, चलो, फिर भी बहुत सारे लोगों ने सही जवाब दिया है, वर्षा, गरिमा, सुचिता एंड खुशी. 11th क्वेश्चन. वॉल्यूम ऑफ एयर दैट विल रिमेन इन द लंग्स आफ्टर अ नॉर्मल एक्सपिरेशन. तो आपने पहले क्या किया? फोर्सफुल एक्सहेलेशन, इनहेलेशन किया, फिर आपने नॉर्मल एक्सहेलेशन किया है. तो कितना अमाउंट ऑफ एयर बच जाएगा? आरवी बचेगा एंड ईआरवी बचेगा. तो वो कितना होता है? अराउंड आप 1100 प्लस 1200 ml, काउंट करो, सो 2300 ml हो जाएगा, राइट? सो यस, 2 इज गोइंग टू बी द करेक्ट आंसर. बिल्कुल सही जवाब 2 होगा, बी होगा. 11th का बी इज गोइंग टू बी द राइट आंसर. रीड द क्वेश्चन प्रॉपरली. क्या पूछा है? अमाउंट ऑफ एयर रिमेन इन द लंग्स आफ्टर अ नॉर्मल एक्सपिरेशन, दैट इज योर FRC, है ना? ये तो FRC है, करेक्ट. गुड जॉब गरिमा, मोहम्मद, साद, बिल्कुल सही जवाब दिया 11th का आपने. 12th क्वेश्चन. विच ऑफ द फॉलोइंग कंप्राइज द लंग्स? लंग्स के अंदर इनमें से कौन कौन सी चीजें आपको दिखती है? ट्रकिया दिखता है क्या लंग्स के अंदर? नहीं, तो पहला ही गलत हो गया. नेटवर्क ऑफ ब्रोंकाई, बिल्कुल. सेकेंडरी ब्रोंकाई, टर्शरी ब्रोंकाई एंड ब्रोंक्यूल्स दिखता है आपको. एल्वियोलाई भी दिखता है. सो यस, दिस इज गोइंग टू बी द राइट आंसर. सिर्फ एल्वियोलाई थोड़ी है, ब्रोंक्यूल्स भी है.
alveolar duct भी है, bronchi भी है, करेक्ट. ओके, सो बी इज गोइंग टू बी द करेक्ट आंसर फॉर 12th क्वेश्चन. गरिमा बिल्कुल सही जवाब दिया है. 13th क्वेश्चन, फ्रॉग रेस्पायर थ्रू. फ्रॉग किसके थ्रू रेस्पिरेशन करता है? स्किन के थ्रू करता है, क्यूटेनियस, है ना, जब वो हाइबरनेट कर रहा है या एस्टिवेट कर रहा है, जब वो डॉर्मेंट है ना. लंग्स के थ्रू कब कर रहा है? जब एक्टिव मूवमेंट शो कर रहा है. एक्टिव मूवमेंट मतलब दौड़ रहा है खाना पकड़ने के लिए, लीपिंग कर रहा है, जंप कर रहा है ना, स्विम कर रहा है, उस टाइम पे उनको लंग से ब्रीथ करना पड़ता है. बकल कैविटी से वो कब करेगा? व्हेन दे आर नॉट एक्टिव, सब सबमर्ज्ड है. सपोज आपने देखा होगा कभी कभी, है ना, कि ऐसे चुपचाप बैठा हुआ है फ्रॉग लैंड पे और इस तरह से बकोफेरिंजियल कैविटी उनकी इन्फ्लेट एंड डीफ्लेट कर रही है, तब वो कर रहे हैं, है ना. या फिर वो पानी में आधा सबमर्ज्ड है, ऊपर की तरफ आपने देखा होगा से मुंडी दिखती है उनकी पानी के ऊपर, है ना, तब भी बकोफेरिंजियल कैविटी से वो ब्रीथ करते हैं. सो ऑल ऑफ दीज इज गोइंग टू बी द राइट आंसर. डी बिल्कुल सही जवाब है. मोहम्मद साद, वर्षा, विवेशिय, शैलजा, खुशी, सुचिता, गुड जॉब. 14th क्वेश्चन, द वॉल्यूम ऑफ एनाटॉमिकल डेड स्पेस. एनाटॉमिकल डेड स्पेस क्या होता है? द अमाउंट ऑफ एयर, द अमाउंट ऑफ एयर दैट इज lost in the respiratory tract. respiratory tract ka kaun sa part? conduction zone and never reached the lungs, hai na, matlab lungs tak pahuncha hi nahi hai, matlab itne amount of air ki diffusion hi nahi hui. aapne 500 ml breathe in kiya tha na, तो 500 ml में से 150 ml आपके नेजल कॉन्के में, मैंने बोला था ना ह्यूमिडिफिकेशन के लिए आपके कुछ क्रेविसेस होती है वहां पे फंसा है, ट्राकिया में है, कुछ यूस्टेशियन ट्यूब से आपके फेरिंग्स में आ चुका है, तो एक ऐसे करते हुए 150 ml आपके लंग्स तक पहुंचता ही नहीं है. तो सिर्फ 350 ml ही आपके लंग्स में पहुंचा है 500 में से, उसी को आपने डिफ्यूज किया है. फिर आप 500 ml बाहर कैसे एग्जिट करते हो? हम लिखते हैं ना टीवी में 500 ml इनहेलेशन, 500 ml एक्सहेलेशन, दैट इज नथिंग. बट जब आप बाहर फेंक रहे हो 350 ml को, जो जो एयर अटका हुआ था आपके ट्रकिया में, यूस्टेशियन ट्यूब में, नेजल चेंबर में, वो एक साथ बाहर आएगा, तभी 500 ml. लेकिन डिफ्यूजन सिर्फ 350 का होता है. सो 150 इज कॉल्ड एज योर व्हाट? एनाटॉमिकल डेड स्पेस. ठीक है, ओके, मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन हियर. विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट सपोर्टेड बाई कार्टिलेजिनस रिंग. इसमें से कौन सा कार्टिलेजिनस रिंग सपोर्ट नहीं करता है? प्राइमरी ब्रोंक्यूल, टर्शरी ब्रोंक्यूल, ट्रकिया या एल्वियोलाई? ऑब्वियसली एल्वियोलाई, मैंने आपको बताया था, है ना, कि ब्रोंकाई और आपकी ब्रोंक्यूल्स में होता है सिर्फ रेस्पिरेटरी ब्रोंक्यूल्स. एल्वियोलाई एंड एल्वियोलर डक्ट को जरूरत नहीं है इनकम्प्लीट कार्टिलेजिनस रिंग की, दे हैव स्मूथ मसल टू डू द जॉब. ठीक है, सो डी बिल्कुल सही जवाब है. गुड जॉब एवरीवन, यू गाइस हैव प्लेड रियली रियली वेल. नाउ नेक्स्ट क्लास कहाँ पे है आपकी? ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज, इम्यूनिटी पढ़ाने वाली हूँ, फुल इम्यूनिटी वन शॉट. कितने बजे? 4 बजे शाम को. कहाँ पे? स्पेशल क्लास, फ्री ऑफ कॉस्ट स्पेशल क्लास, आज ही होने वाला है 4th of Feb. ठीक है, सो आई विल सी यू देयर ऑल ऑफ यू. 5th Feb, दैट इज योर फ्राइडे. आई एम सो सॉरी, इस स्लाइड पे उन्होंने चेंज नहीं किया है. फ्राइडे कैंसर एंड एड्स के बारे में वन शॉट पढ़ाने वाली हूँ. टाइमिंग वुड बी द सेम गाइज, 4 PM. कहाँ पे? स्पेशल क्लास में, फ्री ऑफ कॉस्ट है. 6th Feb, विच इज सैटरडे, उस दिन मैं नीट 650+ जो यहाँ चल रहा है उसकी 16th and 17th चैप्टर डाइजेशन, एब्जॉर्प्शन, ब्रीदिंग एंड एक्सचेंज ऑफ गैस का रिवीजन कराने वाली हूँ विद MCQs. टाइम वुड बी द सेम, 4 बजे. ठीक है, एंड कल हम लोग फिर 9:30 बजे मिलेंगे बच्चों. कल हम लोग डाइजेशन का सेकेंड पार्ट और रेस्पिरेशन का भी सेकेंड पार्ट दोनों ही करने वाले हैं. ठीक है, सो आई विल सी यू ऑल अगेन नीट 650+ अगेन यहाँ पे नीट बॉयज पे. नाउ आई एम गोइंग टू सी यू कहाँ पे? 4 बजे मिलोगे. कहाँ पे? स्पेशल क्लास में. 4 बजे सारे के सारे आ जाना अगर इम्यूनिटी वन शॉट में पढ़ना है तो. ठीक है, सो यस, दीज आर सम ऑफ द बैचेस दैट अनकैडमी हैज स्टार्टेड. प्रैक्टिस क्वेश्चन, स्पार्क बैच जो 1st Feb से शुरू हो चुका है, लक्ष्य बैच जो कल से शुरू होने वाला है 5th of February से, so you can join all these batches. And as you all know, इस संडे आपका अनकेडमी कॉम्बैट भी है, SWAGATA स्वागता. यू कैन अप्लाई दिस कोड टू ज्वाइन. ठीक है, आप इस कोड को अप्लाई कर सकते हो टू ज्वाइन अनकेडमी कॉम्बैट, है ना. ये अनलॉक कोड है, ये फ्री ऑफ कॉस्ट आपका अनलॉक हो जाएगा अनकेडमी कॉम्बैट. आपको पता है ये फोर्टनाइटली टेस्ट है, इस बार 7th Feb को होने वाला है. थैंक यू एवरीवन, थैंक यू सो मच. ओके, सो 20th क्वेश्चन होगा बॉटनी से 7, जूलॉजी से 7, फिजिक्स से 7 एंड फिजिक्स केमिस्ट्री से 7. ठीक है,
So enroll for it right now. And if you want to go for Plus subscription, you can download the Uncademy Learning app, click on Plus, click on Neet UG and get the subscription of either 6 months, 1 year or 2 years. 10% discount bhi aapko mil jayega if you apply this code, that is SWAGATA Swagata. Do apply this code, hai na, ye aapko 10% discount provide karega. And you can also go for Iconic subscription jisme aapko पर्सनल कोचिंग भी मिल जाएगी. अगेन 6 months, 1 year या 2 year का आप ले सकते हो बाई अप्लाइंग द कोड. रिमेंबर माई नेम इज स्वागता, SWAGATA. ओके, नाउ नीट 650 प्लस आपको मैंने बता दिया 9:30 AM को होने वाला है कल. एंड सी यू ऑल एट अराउंड 4 PM, 4 बजे मिलने वाले हैं स्पेशल क्लास में, ठीक है. एंड यस, ये आपके टेलीग्राम ग्रुप जो है नीट वॉयज का, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा, वहाँ पे PDF सेंड कर दूंगी आपको. एंड यू कैन ऑल्सो ज्वाइन दिस ग्रुप जूलॉजी बाय स्वागता. डू सेंड जूलॉजी डाउट्स ओनली, ठीक है. जूलॉजी बाय स्वागता. सी यू ऑल, टेक केयर एंड हैव अ नाइस डे. थैंक यू विवेशियस, थैंक यू खुशी, थैंक यू.